all the participants who have joined us for the 24th episode of Teen Sawal, Teen Question. And I think it's interesting to see the kind of response what we are getting from people. There's a lot of information which is floating around with regard to the COVID and other things. I think, yes, that is important and that we will try to touch a little later. But I think as teachers and educators, we need to continue what we have been trying to do when it comes to the impact, what we can kind of do it with us. My whole intention when I started this particular program, and I thought that I should kind of take it across to different parts of the country, particularly coming to the languages perspective, because many a times this is one particular challenge which comes from particularly second language and third language. In many states, the state governments, maybe for political reasons or whatever reasons they may have, I think it is very important for us to understand this particular point that the languages do play a role in everyone's life. If it is not going to be of this particular nature, then I think it is going to impact quite a bit. In the last episode, I think it was very interesting to see. It was very, very interesting to see the kind of questions and the kind of thought processes which came from a lot of people, because it is equally important for us. It is equally important for us to understand that, yes, technologically or face-to-face in both the formats, how exactly can we make the learning? And just for the benefit of many people who have joined us today, that I think you should understand this particular point, that this is not a program about a literature part of it. This is not about literature, because many people also called me and said that you should spend time on that, but that requires a different kind of a forum. The intention, the objective of this particular episode, that is last episode today and the 25th episode for us, for me, as a teacher, or as a person who conceived this particular program, was only one. Can we talk about what exactly is happening with languages when it comes to school? What exactly is happening when it comes to, languages when we try to talk about a school? The second point, which is again very important, the recognition to the language teachers. So this is not a program where we distribute awards. And I think many people who know me for years together, like, I don't, kind of believe in this particular part. Recognitions are required, but I think a recognition through a peer engagement is much more important. Because unless we recognize in the community, as a community, if we don't recognize each other, then who else will recognize teachers? And I think it's a good idea that when we try to talk about learning community, when we try to talk about, a community of educators, teachers who can transform not only their students, but through the students, the parents, not only parents, through that parent and student, the whole community is the highest level of it. And particularly when it comes to language, I said this in the last session on 23rd episode. Again, I'm saying in the 24th episode that language also talks about the culture, the ethos, the value system of one particular community. Today, we have a fantastic set of four people who have kind of joined us. And these people have joined us from four different reasons. You are able to see only three people right now on screen. We will have Usha Chhabraji joining us a little late. Right now, she is, when we are talking this particular program, she is running a club for Hindi language children. And the children engage with her online in this particular club. And she runs this particular club for children. Okay, so that's again very, very important, and we will try to get into it. The first and the foremost person whom I would like you to kind of look at is Mr. Umesh Waleji. Umesh Wala is again from a Gujarati teacher.
He is coming from Rajkot. More than anything else, what I loved in whole thing, in all the four profiles, is all four of them are going beyond the role of a language teacher. That is again very, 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 very important. And more than anything else, I think it's a time to recognize Umesh ji in this particular program, that he has not even taken a single day leave in last 6 years. In last 6 years, he has not even taken a single day leave. Now, many people say portion khatam and chutti lena shuru karo. Portion ho jaye, fir dekhte ki kitna, you know, holidays baki and then how we can kind of run on it. I think that is something very, very great, Umesh ji, that you have not even taken a single day leave. The second point which I wanted to congratulate him is, which is again, in 2021, the last year, he has got the Best Teacher Award from Gujarat government. Congratulations, Umesh ji, and I think we appreciate and recognize your contribution to the education sector tirelessly, because you have not taken a single day leave. The second part which I also wanted to say, that his voice is known to people in Rajkot through All India Radio. So Umesh ji, namaskar. Namaskar. Is 24th episode mein आपका स्वागत है, एंड आज आपके द्वारा हम गुजराती भी थोड़ा सीखने की कोशिश करेंगे और आपसे ये भी सीखेंगे कि आपको गुजराती के अलावा ये बाकी काम आप कैसे करते हैं. वी विल शॉर्टली टॉक अबाउट इट. द सेकंड पर्सन हुम वी आर गोइंग टू इंट्रोड्यूस टुडे इज अगेन अ टीचर क्वाइट पैशनेट, अ टीचर हु इज क्वाइट पैशनेट. दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अस टू अंडरस्टैंड, बिकॉज वी रियली नीड टू अंडरस्टैंड दिस पर्टिकुलर पॉइंट. वी रियली नीड टू understand this particular point, that each one of us who have joined in this particular program, I think we should be very, very clear about it, that each one of them are also trying to do something very different. Now, Sharmila ma'am is again somebody who has not only done a graduation, post-graduation, which are very, very routine for every teacher to have a beard and all those stuff, the second part of it, but what I liked is that she goes beyond in her subject by looking out. And before the starting of this particular session, we were having a casual conversation and she was complimenting Anilji for Telugu books which were done in Maharashtra, because she refers not only books from her state, from Telangana, but she also searches for books of the similar nature across the country and outside the country also. How exactly she's a primary teacher, very passionately she's working, and she has worked with multiple institutions. Vigyan Vidyalaya, then Oak Ridge, and then finally today she is working with the Sriram Universal School, Hyderabad, which is again a new school, which I know of, this particular school, also about the good practices, what has been done by them. Namaskaram Andy, and welcome Sharmila Garu for this particular program. I have third speaker today, and the third teacher, language teacher, who is there with us today is Anil Ashok Nevate. Anil is again more than, I should say, he has handled the state board as well as council, ICSE, both the kind of areas he's been able to handle, a Marathi teacher. He has done again MA, BA, MA, those are all qualifications which are, but one thing which I liked about him, that he has gone beyond to national youth festivals. That's something which was very, very interesting. So he is not only a teacher, but he is also a folk dancer, I should say. Not only folk dancer, also an drama. He is into dramas. I think that is something very, very important, which people need to look at it. One thing which I wanted to mention even about, Sharmila ji, is that she has also done some course on IELTS also, English also. And what is important for all of us when we try to talk about this, coming back to Anil, not only on folk dance, drama, if you try to look at his profile, he's done things in athletics, he's into NCC, and he goes beyond his particular subject. Anil ji, namaste, and welcome to this particular session. I will start from Anil, because Anil already is, come on the, panel as the last speaker introduced. I want to start from Anil ji. Anil ji, ye batane ki koshish kijiye ki, this question is for all the four panelists.
second language, what typically it happens, particularly as a Marathi teacher, Telugu teacher, as a Gujarati teacher, what happens in your schools and in your schools and around schools? Because that is very, very important. And I don't want any one school to be, you know, mentioned out here. But I think it's very, very important that ki baaki schoolon mein bhi Marathi kaisa hai second language, aapke school mein bhi kaisa Marathi hota hai, in Marathi language for teachers, inki halat kya hai. I would like each one of you to talk about, you know, 2 to 3 minutes on this particular. Anil ji, shuru kijiye. Okay, sir. Yeah. जी सर, आपका जो क्वेश्चन है उसका तो जवाब मैं दूंगा, लेकिन उसके पहले भाषा भाषा म्हणजे काय, थोड़ा मराठी में आपसे बात करूंगा सर, बिकॉज मराठी टीचर आहे सर. भाषा म्हणजे काय, तर भाषा म्हणजे आपण वाचन लेखन अशा तांत्रिक कौशल्यांचा वापर करून आपण विद्यार्थ्यांना शिकवत असतो. आणि ही कौशल्य जसे रायटिंग हो गया, रीडिंग हो गया, कन्वर्सेशन हो गया, और ये जो स्किल्स है ये बच्चों में उतारने के लिए हम बहुत कष्ट करते हैं, मेहनत करते हैं, और ये पढ़ाते पढ़ाते ये कौशल्य उनमें लाते लाते हम हिंदी, उर्दू, मराठी, तेलुगु ऐसे अनेक विषय के शिक्षक तो बन जाते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं मुझे ऐसे लगता है कि भाषा जो विषय होता है या भाषा होता है उसके शिक्षक बनना हम कहीं ना कहीं भूल जाते हैं. बिकॉज भाषा यानी क्या, भाषा मतलब संस्कृति, भाषा मतलब आदान प्रदान, भाषा मतलब स्वभाव, और भाषा मतलब इतिहास, और भाषा यानी एक हृदय से दूसरे हृदय तक पहुंचने का एक माध्यम है, और यही विविध पहलू हम बच्चों के अंदर जब लाते हैं और तभी भाषा का विकास होता है. तो जिस तरह से आपका सवाल था कि मराठी लैंग्वेज हमारे स्कूल में या अदर स्कूल में किस तरह से ली जाती है, तो मराठी भाषा जो है वो हमारे यहाँ पर जिस तरह से सेकेंड लैंग्वेज है, जिस तरह से हम उन्हें पढ़ाते हैं बच्चों को अलग अलग तरीके से. प्रॉब्लम ये होती है कि महाराष्ट्र में जैसे मुंबई, दिल्ली, बैंगलोर जैसे मेट्रो शहर में भारत के कोने कोने से यहाँ पर बच्चे आते हैं, तो एक ही क्लास में अलग अलग भाषा बोलने वाले बच्चे वहां पर होते हैं, और वो बच्चे जब उनको कुछ एक्सप्रेस करना है, हम पढ़ा रहे हैं उनको मराठी, बट उनको कुछ एक्सप्रेस करना है, कुछ बोलना है, तो वो आंसर उनको आ रहा है लेकिन व्यक्त नहीं हो पाते. उसके पीछे का कारण है उनके पास शब्द की संपत्ति नहीं होती है. तो ये सबसे बड़ा एक जिसे हम बोलते हैं कि एक प्रॉब्लम हो सकता है, या फिर हमें उसमें कुछ इम्प्रोवाइज करना होगा. तो हम बच्चों को लाइब्रेरी में अलग अलग मराठी बुक्स पढ़ने के लिए कहते हैं, उनको रेफरेंस देते हैं, और उस क्लास में पर्टिकुलर मराठी भाषा के लेक्चर में उनको ज्यादा से ज्यादा मराठी में बात करने की हम उनको प्रोत्साहित करते हैं. तो ये एक प्रॉब्लम मुझे लगता है कि अलग अलग स्टेट से बच्चे यहाँ पर आते हैं, तो उनके साथ तुरंत एक नई भाषा सीखना थोड़ा सा उनके लिए डिफिकल्ट जाता है. अदरवाइज हमारे जो मैनेजमेंट है वो मराठी भाषा को लेके हमें अलग अलग वर्कशॉप्स होते हैं, क्लास किस तरह से बहुत अच्छी होगी, बच्चों को अच्छा लगेगा, बच्चों को उस सब्जेक्ट में मजा आएगा, तो उस तरह से अलग अलग वर्कशॉप लेके टीचर्स. अनिल जी, ये तो वातावरण ठीक है, लेकिन जो हम भाषा के टीचर्स हैं, इनके इनकी सोच में या इनके दिमाग में क्या चलता है, दैट इज अगेन वेरी इंपॉर्टेंट. बहुत अच्छा सवाल है सर. इनके दिमाग में हम देखते हैं कि अलग अलग जो मेरे फ्रेंड्स भी है, एक डर सा रहता है सर. मतलब अगर कोई बड़ा काम दिया भाषा विषय के शिक्षक को, जो भी, अरे मैं कैसे कर पाऊंगा, यहाँ से शुरुआत होती है. तो कभी कभी क्या होता है, कुछ काम जो होते हैं ना, जैसे एक कैटेगरी होती है, अरे ये काम है ना, ये भाषा विषय के शिक्षक को ही देना चाहिए. तो मेरा सभी भाषा विषय के शिक्षक को कहना ये है कि आपको कोई काम देने से पहले आपको वो रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी चाहिए, ये मैं करके दिखाऊंगा, और हमें अपनी वैल्यू वहां पर बढ़ानी चाहिए, और ये वैल्यू जब हम बढ़ाएंगे तो अपने आप भाषा की भी वैल्यू वहां पर बढ़ सकती है. तो एक जो डर है वो डर पहले मन से निकालना हमें चाहिए सर, ऐसे मुझे लगता है. एक मिनट, आई थिंक व्हाट, बिकॉज़ देयर आर अ लॉट ऑफ पीपल हु आर फ्रॉम साउथ इंडिया आल्सो, सो आई थिंक इट्स वेरी इंपॉर्टेंट दैट आई शुड ट्रांसलेट दिस कन्वर्सेशन आल्सो टू देम फॉर द बेनिफिट ऑफ देम आल्सो. ओके सर, आई थिंक व्हाट अनिल इज जस्ट ट्राइंग टू से इज दैट इट इज नॉट ओनली द वर्क व्हिच हैज बीन गिवन टू अस, कैन देयर टीचर्स आल्सो वॉलंटियर टू गो अहेड एंड टेक दीस रिस्पांसिबिलिटीज themselves and try to prove that it is doable and it is possible. And I think that's a very, very important message jo aapne Anil ji kaha hai. Yes, Anil ji, go ahead. Next. Ek aapne bataya ki teachers must go and take the things and do it. Second.
सेकेंड ये है कि हम देखते हैं कि बच्चों के मन में एक डर रहता है सर, जैसे मैथ्स हो गया, साइंस हो गया, तो पहले से ही एक घर का वातावरण हो या उनके बड़े भाई है या आसपास के जो फ्रेंड सर्कल है उनको बताते यार मैथ्स डिफिकल्ट है, साइंस डिफिकल्ट, तो बच्चों का एक थॉट रहता है कि यार माइंड सेट हो जाता है कि ये सब्जेक्ट बहुत डिफिकल्ट है, तो उसकी वजह से क्या होता है जो साइंस मैथ्स के जो विषय है उनको ज्यादा महत्व दिया जाता है बच्चों के अंदर से सीखने से पहले उनको, अरे ये डिफिकल्ट है मुझे ध्यान से पढ़ना पड़ेगा, बट भाषा जो है हम दैनंदिन जीवन में उसका इस्तेमाल करते हैं और इसी की वजह से क्या होता है कि अरे ये तो मैं आसानी से कर पाऊंगा, तो ये एक वजह है मुझे ऐसे लगता है कि भाषा को एक वैल्यू कम मिलने की या महत्व कम मिलने का, तो हम सब भाषा शिक्षकों को ये करना है कि ज्यादा से ज्यादा हमारा जो भाषा विषय है अधिक मनोरंजक तरीके से या अलग अलग तरीके से बच्चों के सामने हम प्रेजेंट करेंगे तो बच्चे ज्यादा वहां पर इन्वॉल्व हो सकते हैं और उतनी ही वैल्यू हम भाषा को वहां पर दे सकते हैं। फाइन उमेश जी, आप बताइए कि आप यू नो यू आर आल्सो फ्रॉम वन पर्टिकुलर प्लेस जहां पर वी फाइंड दैट यू नो पीपल कितना इंटरेस्ट है कितना इंटरेस्ट नहीं है, आई एम नॉट वेरी श्योर अबाउट इट, बट आई थिंक इट्स वेरी इंपॉर्टेंट फॉर ऑल ऑफ अस टू अंडरस्टैंड दिस पर्टिकुलर पॉइंट कि वहां की परिस्थिति क्या है राजकोट में या गुजरात में जो सेकंड लैंग्वेज टीचर्स हैं, इनको इनका इनके दिमाग में क्या चलता है, इनके मनोभाव क्या है, व्हाट इज योर थिंकिंग ऑन? सर ये एक बात, ये सवाल के साथ जो जुड़ी हुई है वो मैं बताना चाहता हूँ सबसे पहले कि हमारे ये कौन सी किसका इसमें दोष है मुझे पता नहीं, सिस्टम है, पेरेंट्स है, टीचर्स है, स्टूडेंट्स है, मैनेजमेंट है, वो मुझे पता नहीं और उसमें मुझे घुसना भी नहीं, मगर एक बात है कि हम क्यों कोई लैंग्वेज को हम ऐसे बोले कि ये लैंग्वेज सेकंड है, ये लैंग्वेज थर्ड लैंग्वेज है, ये लैंग्वेज फर्स्ट लैंग्वेज है। सभी लैंग्वेज का अपनी अपनी जगह पर कुछ ना कुछ वजूद है, तो ये एक होना चाहिए कि सभी लैंग्वेज, और दूसरा कि जब सेकंड लैंग्वेज टीचर्स, फॉर एग्जांपल मैं, तो मैं सेकंड लैंग्वेज टीचर्स हूं मगर मेरी स्कूल में तो दोनों मीडियम चलते हैं, गुजराती मीडियम भी चलते हैं और इंग्लिश मीडियम भी चलता है। जब मैं इंग्लिश मीडियम के क्लास में जाता हूँ तो मैं सेकेंड लैंग्वेज पढ़ाता हूँ, जब मैं गुजराती मीडियम क्लास में जाता हूँ तो मैं वहां पे फर्स्ट लैंग्वेज हो जाती है, वही गुजराती तो वही है मगर कुछ उसके जो सिलेबस है उसमें थोड़ा बहुत चेंजेस आता है। तो मुझे आपने जो बोला कि सेकेंड लैंग्वेज टीचर्स के दिमाग में क्या चल रहा होता है, मुझे ऐसा लग रहा है जो मैंने कभी फील नहीं किया, क्योंकि मेरी जो स्कूल है वो गवर्नमेंट ग्रांटीनेड स्कूल है, वहां पे सब इक्वल है, वहां पे मैथ्स का टीचर है, साइंस का टीचर है, लैंग्वेज का टीचर है, सब जगह सभी इक्वल है, उसकी सैलरी भी इक्वल है, सब रूल्स एक है, मगर कहीं कहीं और स्कूलों में जो मेरे कलीग है या फिर मेरे जो रिलेटिव है और लैंग्वेज के टीचर्स है, तो वहां पे मैं ये देखता हूं कि उसकी सैलरी भी शायद थोड़ी कम होती है मैथ साइंस के टीचर्स के सामने। दूसरी, जब सब लोग इंग्लिश मीडियम स्कूल में सब जो फटाफट इंग्लिश बोलते हैं तो ये थोड़ा सा घबरा जाता है कि मैं इंग्लिश नहीं जानता हूँ, मैं इंग्लिश नहीं जानती हूँ, तो मैं एक जैसे उसको अलग से रखा हुआ हो, सब एक एक स्कूल में एक कॉर्नर ऐसा रिजर्व है जहाँ पे सेकंड लैंग्वेज टीचर्स वहां पर बैठते हैं और उनकी भाषा में सब लोग बातें करते हैं, जो दूसरे टीचर्स है जिसके पास बहुत ही अच्छा इंग्लिश है, बहुत ही अच्छा इंग्लिश में बोल सकते है, तो उनका एक एक वो स्कूल में उनका जो एक जज्बा होता है वो अलग होता है, तो वही सेकेंड लैंग्वेज टीचर्स को कहीं ना कहीं अंदर से वो पीड़ा होती है, मगर मैं ये बात नहीं मानता, शायद वो टीचर्स की गलती भी हो सकती है। अगर आप सेकेंड लैंग्वेज टीचर्स है फिर अपने आप को वो आत्मविश्वास आप बढ़ाओ कि मैं सेकंड लैंग्वेज टीचर हूं, मुझे इंग्लिश नहीं आता, कोई बात नहीं, मेरे सामने जो बच्चे हैं, मेरे सामने जो मेरे कलीग है वो सब मुझे जो भाषा आती है वो भाषा में मेरे साथ बात करे तो मैं उसको अपना विचार वहां तक पहुंचा सकता हूँ। एक मिनट, उमेश जी, एक मिनट, बिकॉज आई वॉन्ट टू ट्रांसलेट, यू हैव सेड क्वाइट अ लॉट ऑफ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट।
Umesh basically works, he said a very interesting point, that he works with an aided institution, and in the aided institution, there are people, there are some, one is aided institution, second, in the same school, there is an English medium and a Gujarati medium, and in the English medium, the Gujarati becomes the second language, and in the Gujarati medium, it becomes the first because of the, first and the second and the medium of instruction part of it. So that's something which he says. Second point, what he says is that what he feels when he tries to talk to so many people across other schools, he feels this particular point that the people get neglected, they go into one corner, they speak in their own language, they don't bother. And he says that it is not people, but it is the community which also kind of segregates. He also gives example of other schools where he has seen the salary levels are quite different. The respect for the teachers are also quite different, which is very, very important point. जो आप उमेश जी आपने कहा है, ये उमेश जी आगे। और दूसरा सर, ये जो है, कभी कभी हम स्टाफ रूम में बहुत ही हेल्दी डिस्कस करते हैं, तो हेल्दी डिस्कस में मेरे साथ जो मैथ्स के सर है, साइंस के सर है, फिजिक्स के सर है, हम सब एक ही जगह पर बैठते हैं, तो कभी कभी ये डिस्कस बनती है कि लैंग्वेज का इम्पोर्टेंस मैथ्स के सामने थोड़ा कम है, क्योंकि मैथ्स में हमें ज्यादा लेक्चर चाहिए, मैथ्स में हमें ये चाहिए, मैथ्स में हमें ये करना चाहिए, मैथ्स में बहुत ज्यादा डाउट है, लैंग्वेज का सिलेबस तो सर बहुत ही फास्ट वो खत्म हो जाता है, लैंग्वेज की बुक तो बहुत इतनी छोटी सी आती है, ये सब डिस्कस होती रहती है। तो मैं उनके सामने, मैं जब लैंग्वेज की बात आती है तो हम हेल्दी डिस्कस में सब अपने अपने पॉइंट, अपने अपने व्यू देते हैं कि जो भी आप अभी मैथ्स है, साइंस है, मगर जब भाषा ही नहीं थी, इस दुनिया में भाषा ही नहीं थी, तब मुझे भूख लगी थी, तो मुझे आपसे कहना था कि मुझे भूख लगी है, तो मैं भाषा के बिना भी एक संकेत से आपको ऐसे दूर से बुला रहा था, आ आ आ आ, तो ये लैंग्वेज थी, मगर उसका एक सांकेतिक लैंग्वेज। धीरे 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 हम एक समाज हमारा बनता गया, और इस समाज में से कौन सी लैंग्वेज फर्स्ट है, कौन सी लैंग्वेज हमारी भारत की है, ये बात नहीं करनी, मगर जो भी लैंग्वेज है, अभी हमारे भारत में तो इतनी विविधताएं है, आप देखते कि हम गुजरात में ही, जैसे सर ने बोला कि थोड़े थोड़े किलोमीटर आप आगे जाओ, 12 13 15 किलोमीटर आगे जाओ, वहां मराठी ही बोलते हैं, मगर उसका टोन चेंज हो जाता है। वही यहाँ पर भी है, गुजरात में भी, कि आप जैसे ही कहीं थोड़े दूर जाओ चेंज हो जाता है, पर वहां पे जो फील होता है टीचर्स को, कि टीचर्स को ज्यादातर सेकेंड लैंग्वेज में ऐसा उसको कहीं ना कहीं ऐसे मन में होता जरूर है कि मैं गुजराती का टीचर हूँ, मुझे इंग्लिश नहीं आती है, मैं इस तरह से इंग्लिश नहीं बोल सकता हूँ जो दूसरे टीचर्स बोलते हैं, तो उनके सामने वो खुद, शायद वो स्कूल नहीं करती, मगर वो खुद अपने अपनी अपने अपने ही जात को वो नीचा दिखाता है। So, उमेश जी ने एक और बात जो बात बोली कि the syllabus, first of all, the books are very thin. The maths teacher and other teachers basically feel that they are the important people. But I think it's very, very important. He gave a connotation and example, because what I particularly feel, if I have just one particular stanza, I can do a whole day class. मेरे पास यदि खाली चार लाइन हो, तो इस चार लाइन को रख के मैं पूरा दिन क्लास ले सकता हूँ। ये प्योरली एक लैंग्वेज टीचर कर सकता है, एक मैथ्स टीचर नहीं कर सकता। Math teacher nahi kar sakta. This is what I also believe, and I think thank you, Umesh ji. Now we have Sharmila. Sharmila ma'am, meer cheppandi, akkada Telangana, Andhra, and environment lo, how people are trying to perceive this particular, when it comes to Telugu teachers. I'm not specifically asking about your school, but generally, because you also will have a lot of friends around it who may be at this particular stage. Yes, go ahead. Good evening, guys. Good. Generally, second language is always given secondary importance whereas other subjects are primary for parents and students, especially right. Parents. And second point is, second language timetable allocation is less when compared to other subjects, even though syllabus and assessments is same. Correct. However, the teachers are taking this pressure with the pleasure and reaching the goals. So second language teachers, please pat yourself first. And correct. Third point,
when it comes to resources, there are very limited availability of resources for second language in CBSE board also. If they prepare, it's good. Otherwise, it's very availability is very less. In schools library also, English books are so many English books, Telugu are language, second language books are limited. Correct. And fourth point, development of language and vocabulary have become less because mode of instruction is in English, peer interaction is English, and communication at home also in English. In this case, second language happens only for 30 to 40 minutes during a day. There is less scope for development of language and vocabulary due to this command over language is limited and there is a lack of interest among the students. Correct. So and I will just say, one minute. I think you said a very, very lot of very interesting points. I think we take the things, you know, whether it is painful, and I think this is a problem with many schools. When it comes to making timetable, okay, when it comes to making timetable, you go and see, if you are not a class teacher, all periods are post-lunch. And you give one particular period for a math, science, or a, you know, other teachers post-lunch, immediately they will say, oh, they will go to the principal or to the person who is making timetable. See, all my, how will I teach in the seventh period, in the sixth period? And most of the language people think that it can be, you know, left at that. I completely empathize with you because this is one problem which I see visibly across every area. But Sharmila ji, quickly, just one moment, I would like to, you know, get Usha ji, who has joined us for this particular conversation now. And just for the benefit of other participants also, I think it's important for us also that she will be the next person who's going to, you know, talk on this particular subject. Usha ji is again somebody who has been a school teacher for 25 plus years, multiple kinds of schools. I don't want to mention the name of schools, but what I loved in her is, again, a Hindi teacher. Baki sab, I'm okay with that. But she has been a Hindi teacher. That's again very important for me. More interesting is that when she was doing the transition in her career, I saw her very actively on Facebook. I've been tracking. One of my bad habits is that I keep tracking those people who are, you know, kind of making a difference to the community from their own perspective. And I found that Usha ji was doing that kind, Usha Chhabra ji was doing that kind of a thing. And well, even the introduction when I said that, I said I'm not going to take any school name, but I would love to always say that you are a Hindi teacher. More than anything else, she is a storyteller. She is an author of books. She has got multiple recognitions. And today she runs an organization called as Usha Chhabra Institute for Creative Engagement. I was very happy with the last part. Creative engagement. Everybody talks about, you know, making a change or, you know, something, but she talked about very, very creative engagement. She runs her YouTube channel also, and I will, you know, once this session gets over, I will post her contact details of all these people's email IDs in the chat so that you people can get in touch with them, talk to them, and basically, you know, get it. Usha ji, namaste. Sharmila ji, now you can continue with the point. Next point, sir. Generally, all of us enjoying music, listening music and watching Hindi movies, Telugu movies, Gujarati movies, Marathi movies. Also, we do rates and shares likes, but then there is no interest to learning language. Okay. Next one, going forward, next 10 years, manaki more and more problems face chesta. Endukante language teacher dorakapovachu. Ante manchi language, endukante ippudu current generation ishtapadataledu. Colleges are encouraged state towards second language. So in future, language teacher customize potter. 1 minute, just hold on. This is a very, very important point you said, and I would like to, you know, take 1 minute to translate that point. What Sharmila ma'am just said in Telugu is that in future, the language teachers will become scarce. Many higher education institutions have started offering communicative English instead of, you know, second languages like Telugu, Hindi, Tamil, Malayalam, you know, whatever languages. They have started stopping this, and they have started saying, and in some of the private universities, just done for 1 or 2 semester for, you know, namesake. That's all I can kind of say. So I think it's very, very important that the next generation should be motivated to learn and acquire this new language. Yes, Sharmila ji, please go ahead. Okay.
Yes, Usha ma'am, now please go ahead with your points. I think it's very, very important that you have joined us, and we were just, all other three panelists have just spoken about a very important point. You were also a Hindi teacher, and then you moved out of from Hindi segment, and then you started something of your own, which is very, very interesting and very important point. But I wanted to know, like, when you were also a teacher, kaisi baatein hoti thi staff room mein language teachers ke beech mein? मुझे तो लगता है कि बढ़िया ही रहा मेरा सफ़र, जितना था 25 सालों का बहुत ही बढ़िया रहा। हमने बहुत कुछ किया, काम किया, क्योंकि जहाँ कविताओं की बात हो, कहानियों की बात हो, तो क्लास में जाते ही तो हम उसी दुनिया में खो जाते थे। तो स्टाफ रूम में तो समय कितना ही मिलता था पता नहीं, क्योंकि मैं तो हर समय जैसे ही मुझे फ्री पीरियड मिलता था तो मैं तो लाइब्रेरी में चली जाती थी, क्योंकि मेरी दुनिया तो किताबों में अंदर बंद थी। तो वहीं पर जाकर मैं कहानियाँ ढूंढती थी और किताबें इकट्ठी करती थी कि नेक्स्ट पीरियड में जहाँ जाना है तो मैं कुछ किताबें बच्चों को दिखा दूँ, और वहाँ जाकर बच्चों के साथ शेयर करना किताबें, कहानियाँ शेयर करना, कविताएँ खूब पढ़कर सुनाती थी। तो ये रोचक रहा पूरा सफ़र, और मुझे लगता है कि हिंदी टीचर जो है वो अगर इस तरह का करें कि अपने साथ कुछ चीज़ें रखें अपने बैग में, जिसको मैं कहती हूँ अदृश्य बैग, एक मैजिक बैग जिसके अंदर पहेलियाँ, चुटकुले और किताबें और ये सब की चीज़ें अपने पास बैक ऑफ द माइंड में भी रखें, तो क्या है कि आप जब क्लास में शुरू करते हैं उस समय जब आप इस तरह की बातें करते हैं तो बच्चे आपके साथ जुड़ जाते हैं, चाहे वो सेवेंथ पीरियड मिले, एट्थ पीरियड मिले, नाइन्थ पीरियड मिले। मतलब आपके पास प्रॉम्प्टर्स होने चाहिए, कुछ इमेजेस होनी चाहिए, तो ताकि क्या बच्चा है कि अगर वो थका भी हुआ है तो वो उसको लगे ही ना कि मैं पढ़ रहा हूँ। लाइक देयर शुड बी समथिंग विद अस, विद द हिंदी टीचर्स और एनी लैंग्वेज टीचर। वन मिनट, एक पॉइंट जो बड़ा इंटरेस्टिंग आपने कहा, आई जस्ट वांटेड, सो शी टॉक्ड अबाउट अ वेरी इंटरेस्टिंग पॉइंट व्हिच इज कॉल्ड एज लैंग्वेज टीचर्स बैग। ओके, आई लव दिस आइडिया ऑफ लैंग्वेज टीचर्स बैग। सो व्हाट शी सेज इन दिस इनविजिबल बैग, शी इज टॉकिंग अबाउट यू नो स्टोरीज, पजल्स, सम काइंड ऑफ यू नो इंटरेस्टिंग एंगेजमेंट, थॉट प्रोसेसेस व्हिच आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर लैंग्वेज टीचर। Very, very good point, ma'am. I think I appreciate, and I think other panelists also, you know, will talk when the second part of it. I will just add one thing here, a simple small poem. This, whether you go to class 2, 3, 4, 5, 8 also, just listen to the poem very nicely. It's from this book, Billi Bole Meow. Very simple, thin book, nothing to do, simple. एक था खटखट बहुत ही नटखट, एक दिन झटपट गया वो पनघट, वहां पर देखा उसने जमघट, जमघट में हो गई उसी खटपट, लोगों ने बोला चल हट पर वह अड़ गया खटखट, पिट गया पटपट, पटपट कटकट, पटपट कटकट, ताड़ा डाड़ा डाड़ा डुम, और फिर भागा खटपट झटपट झट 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 पटपट पट। अब इस तरह की जब हम मस्ती करते हैं क्लास में ना, तो वो जितने भी टायर्ड होंगे ना, वो और मजे से सामने आ जाते हैं। तो मेरा यही ये वाला जो पॉइंट था बताने का, यही कि ऐसी चीजें रखें, हम कितना टाइम लगेगा, एक मिनट दो मिनट, लेकिन पूरी क्लास ना फिर झूमने लगेगा। मैं बोलूं अरे ये प्रॉम्प्टर है शुरुआत के, उसके बाद जब एक बार सेट हो गए फिर तो आप अपनी कहानियां जो भी आप बताना चाह रहे हैं, पढ़ाना चाह रहे हैं। लेकिन एक क्लास को सोते हुए को जगाने के लिए इस तरह की कुछ मजेदार कविताएं साथ में रखें, पहेलियां रखें, तो आनंद आ जाता है बच्चों को। वेरी गुड, आपने ये बात कही और मुझे, मैं बिल्कुल इससे सहमत हूँ, बिकॉज आई ऑल्सो लाइक दिस काइंड ऑफ अ कॉन्सेप्ट। क्योंकि बच्चों के साथ जब तक जितना आप उनको एंगेज करेंगे, दैट इज माई बिलीफ ऑल्सो, कि बच्चों को आप जितना एंगेज करेंगे क्रिएटिवली, अगली क्लास में वो इस तरह की चीजें लेकर आके आपके पास करेंगे। बिल्कुल, आपको मेहनत नहीं करनी। खुद ही अपने ना मैगजीन वगैरह ला के रख देते हैं, मैम हम पढ़ दे तो आपको क्या चाहिए, चलो बेटा आज इसकी बारी, आपको कुछ नहीं करना, आपको एक मोटिवेटर का काम करना है वहाँ पर। करेक्ट। अब मुझे आप थोड़े से, क्योंकि यू आर ऑलरेडी देयर, सो आई विल मूव ऑन टू द सेकंड क्वेश्चन। कैन यू टॉक अबाउट, लाइक दिस इज अ वेरी इनोवेटिव वे टू बेसिकली काइंड ऑफ यू नो किस ढंग से पढ़ा सकते हैं हिंदी को। कविताओं का तो आपने एक छोटा सा एग्जांपल दिया, लेकिन सबसे ज्यादा प्रॉब्लम आती है जब ये कुछ पुराने, बोलते हैं ना, दोहे, कबीरदास, तुलसीदास, इनकी लिखित रचनाओं में, चाहे वो मराठी में हो, गुजराती में हो, किसी भी भाषा में हो, इसको पढ़ाते समय हाउ डू यू ट्राई टू, यू नो, व्हाट आर सम ऑफ द थिंग्स दैट यू कैन डू ऑनलाइन एंड ऑफलाइन। और मुझे मालूम है कि आपने जब ये अपना ये कार्यक्रम शुरू किया, उस समय पर आपने एक बहुत बड़ी एक इम्पोर्टेंट चीज की, आपने ऑनलाइन में जिंदगी शुरू की।
यू नो जहां तक मुझे मालूम है। तो आप ये बताइए कि ऑनलाइन में किस ढंग से आपने इन चीजों को इम्बाइब करने को। हाँ तो देखिए जैसे हाँ ऐसा होता है कि जब हम ऑनलाइन टीचिंग करते हैं हमारे सामने समस्या है कि बच्चा 40 मिनट तक एक स्क्रीन को देख रहा है। अगर मैं ही बोलती रहूंगी तो भी बेकार है क्योंकि वो थोड़ी देर में थक जाते, कोई भी व्यक्ति इतना नहीं सुन सकता, छोटे बच्चों का अटेंशन स्पैन भी कम होता है। उसके लिए हमें क्या करना है, बीच में कुछ विजुअल्स डाल दिए, कुछ अपनी बातें रख ली, हाँ बेटा अब तुम बोलो। अब यहाँ क्या होता है कि अगर हमने कोई दोहा कराना है तो कुछ बच्चे ज़रूर क्लास में म्यूज़िक सीखते हैं, ये डेफिनेट बात है। तो मैं क्या करती हूँ, जैसे कई बार कोई भी दोहा अगर या कोई कविता है अगर मैं उसको थोड़ा सा गा के कर देती हूँ तो बच्चा पिकअप कर लेता है। मैं इसको धुन दे दूँ क्या? तो यहाँ से क्या हुआ, आपके दोहे की धुन आ गई, ये भी हो सकता है क्लास में। कई बार मैंने क्या किया कि एक कोई कविता उससे मिलती जुलती ही ला के साथ में सुना दी, तो हमने उसकी प्रासंगिकता भी कर ली साथ में, उसके ऊपर कहानी लेखन भी हो जाता है। कई बार जैसे हमने जब PPT बनाई, समझ लीजिए दोस्ती पर है, मित्रता पर है, तो हमने क्या किया उसके कुछ ऐसे एग्जाम्पल सामने रख दिए, जैसे कि कृष्ण की जो दोस्ती है सुदामा से, हमने सिर्फ उतना सी प्रॉम्प्टर रख दिया चित्र के हिसाब, बच्चे उसको पहचानते हैं और कई लोग उसके मतलब देखते हैं, जागरण में भी देखा उन्होंने किस तरह सुदामा एक्ट करता है, तो वो करना भी शुरू कर देते हैं। तो क्लास 8 में तो कई बार ऐसा होता है कि वो वाली जो हमारी कविता है नरोत्तम दास जी की, वो पूरी वो वहां पर बच्चे करके दिखाते हैं। और ऑनलाइन में तो बहुत ज्यादा स्कोप हो गया इसका, बच्चों ने क्या किया घरों में अपनी कहानियां बनाई मित्रता पर, उन्होंने उसको रिकॉर्ड किया और उसके बाद ऑनलाइन टीचिंग में उन्होंने दिखाया क्लास में। मैं हैरान थी कि ऐसी एडिटिंग हम नहीं कर सकते जितनी अच्छी एडिटिंग बच्चों ने की और तरह तरह के एंगल्स उन्होंने मित्रता पर दिखाए। तो ये जो चीजें हैं ये एक बहुत ही अनोखी चीज है कि बच्चों के हाथ जब टेक्नोलॉजी लगी और अगर आपने उसको पॉजिटिव डायरेक्शन दिया तो वो कहां के कहां पहुंच गए। So I think जो आपने बात की, this is very very important and that's what I think lot of people are talking, giving comments also on Facebook. One particular point which is said is that it is said that curiosity is the basic of education. That is very very important. Then Roshni says the promoters really help to engage the students and retain their interest. Then Preeti again says yes, I agree with you. There must be always something interesting out of the books to teach, but should have a touch of what you want them to teach. And this is my last question which I would like to comment which has come up on Facebook is, second language teachers should not stop with just introducing languages, introducing reading and writing, but also should focus on spoken language, which is predominantly missing in our schools. This is something which I have seen. Many people in South India, they write very beautiful Hindi script, अच्छी रहती है, handwriting अच्छी रहती है, लेकिन जब बोलने की बात आती है बच्चे तो एक तरह का एक संकोच होता है। So what is your take on it? Because you are a Hindi teacher. Then I will go to Anil and then Umesh and then again I'll come back. सर हिंदी टीचर हूँ लेकिन मैं तो एक स्टोरी टेलर हूँ और बच्चों को पता ही है, और तो जब मैं क्लास में जब बोलना शुरू करूँगी और एक कहानी छोटी सी सुनाती हूँ तो बच्चे तो यही बोलते मैम क्या मैं सुना दूँ आपकी तरह। तो एक लैंग्वेज टीचर को और क्या चाहिए, अगर आप बच्चों के अंदर स्पोकन स्किल डेवलप करना चाहते हैं कहानियों से शुरू करिए, कोई दिक्कत नहीं है। एक कविता अगर आप अच्छी पढ़ते हैं वो भी बच्चे अच्छा पढ़ के सुनाएंगे, इसी तरह कहानियां सुनाइए अलग अलग पात्र के रूप में अलग अलग तरह से आवाज, क्या कर रहे थे मुझे कुछ नहीं पता, मुझे पता ही नहीं, अब आपने देखा एक सेकेंड में मैंने कैसे चेंज की अपनी वॉइस। अगर बच्चों के सामने इस तरह से तीन चार चीजें, से अगर ये हाथी है मेरे पास और मैं बोलूं क्या बात है तुम परेशान क्यों नजर आ रहे हो, अब बच्चा जो है क्लास 8वीं का बच्चा भी तुरंत पिकअप करेगा मैम क्या मैं बोल के। तो हमें ऐसी एक्टिविटीज करनी है क्लास में कि बच्चों को ज्यादा से ज्यादा बोलने का हम अवसर प्रदान करें। ये हेजिटेशन है ये जो टूट जाती है, खत्म हो जाती है एक बार बच्चे को आप आगे आने देते हैं। हम ना बच्चों को नाटक खूब कराते थे क्लास में, क्योंकि मैं नुक्कड़ नाटक की भी इंचार्ज रही हूँ स्कूल में, बच्चों को पता था। तो क्या नाटक जो है ऐसे मैंने बोला चलो इसी कहानी को विद इन 2 मिनट्स मुझे नाटक के रूप में दिखाओ, पांच पांच बच्चों का ग्रुप बनाते थे वो अपने आके मैम हम करें। उनको आप चार्ज दे दीजिए क्लास का, ये मत सोचिए कि शोर हो रहा है तो क्या होगा, लेट इट बी, और उसी शोर से एक सुंदर चीज निकल के आती है। चार पांच ग्रुप अलग तरह से, मैं बता रही हूँ आपको मित्रता पे पांचों ग्रुप ने अलग अलग तरह की स्टोरी सामने सामने क्लास में प्रेजेंट की। तो हमारे जो पूरा चैप्टर है चाहे हमारे दोहे पर है, हमारे दोहे का जो मेन जो भाव है उसको लेते हुए बच्चों ने उसको लाइफ स्किल में डाल दिया। आप समझे, आप हमारे सारे दोहे लाइफ स्किल से कनेक्टेड है,
ठीक, तो हम वो लाइफ स्किल का हम जो अलग से जो हम पीरियड सोच रहे हैं उसको ना करके हम इसे दोहे में डाल दें और बच्चों को बोले तुम अपना पर्सपेक्टिव लाओ, आप देखेंगे बड़े तरह के पर्सपेक्टिव आते हैं। तो जो बच्चे चुप होते हैं उनको भी चांस मिलता है, दे कम आउट, मैम क्या मैं बोलूँ, क्या मैं कर लूँ, मेरे को आओ आओ जल्दी चलो ग्रुप में आ जाओ। और ग्रुप में जब आप काम कराते हो तो वो बच्चा बहुत आगे आ जाता है, कोई बच्चा पीछे नहीं रहता। थैंक यू। सो आई थिंक उषा जी आपने जो बात बोली बिल्कुल सही कही कि आई थिंक वी नीड एंड ऑनलाइन में जो आपने बात कही, आई थिंक व्हाट एवर यू सेड इन ऑनलाइन इज समथिंग वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। यू कैन एक्चुअली गेट इमोशनली कनेक्टेड टू सो मेनी पीपल हु आर अराउंड यू एंड यू कैन एक्चुअली यू नो मेक थिंग्स हैपन फॉर मेनी मेनी पीपल पर से। सो थैंक यू वेरी मच फॉर दोज ब्यूटिफुल एग्जाम्पल्स। आई विल कम बैक टू यू अगेन। उमेश जी आप बताइए कि यू हैव बीन अगेन अ टीचर हु इज बीन यू नो एक्सपेरिमेंटिंग क्वाइट अ लॉट ऑफ थिंग्स and I would like to pick up from Usha ji where she left and she did a voice modulation. You are also an All India Radio announcer. I would like you to start from your voice, how you use your voice in your classroom. Sir, Gujarati जब मैं पढ़ाता हूँ तो उसमें innovation तो बहुत सारी होती है। सबसे पहले तो मेरे जो क्लास होता है उसमें ज्यादातर बच्चे मेरे मेरा इंतजार करते हैं कि मेरा क्लास कब होगा। जब नहीं होता तो मुझे बच्चे डेफिनेटली बोलते हैं कि सर आज आपका क्लास नहीं था तो पता नहीं आज मजा नहीं आ रहा है। एक मिनट, तो एक मिनट, क्या एक मिनट, दिस इज फॉर ऑल द लैंग्वेज टीचर्स अटेंड, स्टूडेंट्स मस्ट वेट फॉर द टीचर की सर हमारे क्यों नहीं। And they may consider this as a relaxation period, but they should actually understand, appreciate that this is very, very important for them. Yes, sir. Good right. point. Yes. So, हाँ sir, एक मिनट है sir. तो innovation language में innovation तो बहुत सारी, जैसे मैम ने अभी बात की के ड्रामा, हम मैं भी बहुत ही ड्रामा में मुझे भी इंटरेस्ट है, इसलिए मैं भी कई लेशन मैंने ड्रामा में कन्वर्ट किए हैं। और अभी क्या है कि ऑनलाइन में जो वो सब हम फिजिकल क्लास में तो कर ही सकते थे, तो ऑनलाइन में सबसे बड़ी दिक्कत आ गई थी ये हम कैसे करेंगे सब कुछ। तो इस तरह से बच्चों को हमने प्रोजेक्ट्स वगैरह सब देते हैं, वो तो कॉमन ही बनता है सभी जगह पर, बच्चे को प्रोजेक्ट देते हैं, बच्चे इकट्ठे होकर वो करते हैं, उसमें इंटरेस्ट है, वो तो सही है। मगर कैसा है कि हमारे जो गुजराती मीडियम और इंग्लिश मीडियम में दोनों में डिफरेंस यही रहता है कि गुजराती मीडियम के बच्चे इंग्लिश में जिस तरह से दिक्कत होती है उसी हिसाब से उसी तरह से इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स को गुजराती में होती है, और नॉन गुजराती स्टूडेंट्स होते हैं। और यहाँ पर तो ऐसा है कि गुजराती अगर मैं चाहूँ तो मैं इतना सारा कमा सकता हूँ सेकंड लैंग्वेज टीचर होने के बावजूद, मैं इतना सारा ट्यूशन भी कर सकता हूँ, क्योंकि यहाँ पे गुजराती सीखने के लिए लोग बच्चे पेरेंट्स सब, क्योंकि कंपलसरी गुजराती है बोर्ड में कंपलसरी गुजराती, ऑप्शनल नहीं है, तो कंपलसरी अगर है तो उस बच्चे को पढ़ने के लिए, नॉन गुजराती है फिर भी उसको गुजराती पढ़ने के लिए यहाँ पर बहुत सारे स्कोप भी है। पर इनोवेशन की जो आपने मुझे पूछा कि क्या ऐसा इनोवेशन आप गुजराती में करते हैं, तो गुजराती ज्यादातर बच्चे पढ़े अपनी तरह से बोले, उसका जो आरोह हो रहा है गुजराती में देखो, हमारे क्या है कि सभी घर गुजराती बोलते हैं, सभी घर में गुजराती बोलते हैं पेरेंट्स, और यहाँ का एक ट्रेंड चलता है जैसे मेरा बेटा भी इंग्लिश मीडियम में पढ़ना चाहिए, तो इंग्लिश मीडियम में जब बेटा पढ़ता है तो उसकी मम्मी किस तरह से उसके साथ बात करती है, चुटकुला है एक कॉमेडी ऐसा एक पैराग्राफ है, आप सुनिए। वो मम्मी उसको बोलती है, जहां उसके पेरेंट्स और उसके मम्मी सब गांव से आए हुए हैं और उनको सभी जगह पर ऐसा माहौल है कि मेरा बेटा भी इंग्लिश मीडियम में पढ़े, बेटा जल्दी थी वेकअप थी जा, बेटा जल्दी थी वेकअप थी जा, ब्रेकफास्ट करीने लर्न करवा मांड, यस्टरडे थी तारी एग्जाम स्टार्ट थी छे, जो तू लर्न नहीं करे तो बेक रही जाइस, अने तारा फ्रेंड्स फॉरवर्ड थी जैसे, तो फास्ट फास्ट बाथ लई फ्रेश थी जा, जो मैं तारा माटे होट होट थेपला बनाविया छे, तारी चा पण कोल्ड थी जैसे। अहीं एक मम्मी एना अंग्रेजी मीडियम नी अंदर भणता बाळक साथे केवी वात करे छे, तो अहीं ए बाळक ने जयरे तमे ए गुजराती भणावो छो, गुजराती में आपको पता है के
कई सारी ऐसी बातें हैं, सभी लैंग्वेज में है, वो चाहे हिंदी हो, मराठी हो, तेलुगु हो, मलयालम हो, सभी लैंग्वेज में, कि कुछ ना कुछ ऐसा इनोवेशन है। फॉर एग्जाम्पल, मैं लिमड़ी गामे गाड़ी मली, गुजराती है, लिमड़ी गामे गाड़ी मली, ऐसे सेंटेंस आप बनाओ जो उल्टा पढ़ो, लेफ्ट टू राइट पढ़ते हैं हम, राइट टू लेफ्ट पढ़ो तो भी सेम है। ऐसे बच्चों को हम वर्क दे सकते हैं, लिमड़ी गामे गाड़ी मली, फॉर झारे बाबा बारे जा, उसको लेफ्ट टू राइट पढ़ो या राइट टू लेफ्ट पढ़ो, सेम हो जाता है। मलयालम आप बोलते हैं ना, मलयालम एक ऐसा एग्जाम्पल जो आप मलयालम को दोनों तरफ से एक ही पढ़ सकते हैं, राइट टू लेफ्ट और लेफ्ट टू राइट। तो उस इसी हिसाब से, इसी तरह से हम बच्चों को ये इनोवेशन के, मैं तो लास्ट सर 2015 टू 2021 इनोवेशन जो एजुकेशनल फेस्टिवल होते हैं, वो स्टेट लेवल के फेस्टिवल में मैं हर साल जाता हूँ, मेरा इनोवेशन रखता हूँ कि किस तरह से हम ये लैंग्वेज को हम ऊपर ला सकते हैं। वेरी गुड। सो आई थिंक व्हाट वाज द वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट व्हिच उमेश जी शेयर्ड विद अस इज दैट how can we make it the form of expression plays all that impact to the child, and if you are not able to make the impact, and he gave a very beautiful example, I appreciate that example what you said sir, he using the Gujarati and mixing Gujarati and English, jaise hum bolte hain ki tamil nadu mein jisko bolte hain tanglish karke, uska naam kehte hain gujlish तो गुजलिश का जो जैसा मराठी वाले भी ऐसी इंग्लिश यूज करते होंगे, तेलुगु वाले भी ऐसी इंग्लिश मिक्स करते होंगे, क्योंकि ये हमारी नेटिव लैंग्वेज धीरे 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 से वो मिक्सचर वाली लैंग्वेज की तरफ जा रही है, व्हिच इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। आई वांट टू सर यही यही बात इस पॉइंट के साथ मैं जुड़ना चाहता हूँ, क्योंकि मुझे पता नहीं कि हमारा जो सिस्टम, एजुकेशनल सिस्टम में जो बहुत बड़ा चेंजेस आ रहा है, फिर भी उसमें भी अभी तो लोग समझ गए, और मदर टंग को, मातृभाषा को हमने बेसिक एजुकेशन में सबसे बड़ी प्रायोरिटी दी। आप देख लीजिए, आप फिनलैंड की बात है, डेनमार्क की बात करिए, डेनमार्क में जो एजुकेशन है वो कौन सी भाषा में देते हैं, वहां डेनमार्क में डेनिश भाषा में देते हैं, स्वीडन में स्वीडिश है, फिनलैंड में फिनिश है, फ्रांस में फ्रेंच है, इटली में रोमन है, पोर्टुगल में पोर्टुगीज है, स्पेन में स्पेनिश है, ग्रीस में ग्रीक है, ब्रिटेन में अंग्रेजी, जर्मनी में जर्मन, स्विट्जरलैंड में स्वीस, रशिया में रशियन है, चीन में चीनी है, जापान में जापानी है सर, मगर हमारे देश में सब भाषाएं हैं। तभी तो मैंने पिछली बार भी एक सवाल पूछा था कि इंग्लिश इज ऑलवेज द फर्स्ट लैंग्वेज इन मेनी स्कूल्स एंड द सेकंड लैंग्वेज बिकम्स यू नो द लोकल that particular state language per se. Sir, Iceland की population सिर्फ 2.5 लाख है, Iceland की population सिर्फ 2.5 लाख है, फिर भी वहां पर, मैं कोई लैंग्वेज की ये छोटी बड़ी बात नहीं कर रहा, फिर भी वहां पे मीडियम इंग्लिश नहीं है, वहां पर भी आइसलैंडीज है सभी जगह। थैंक यू उमेश जी। अनिल जी, अब आप बताइए कि आप फोक डांसर भी हैं, आप ड्रामा आर्टिस्ट भी हैं, टीचर भी हैं, स्पोर्ट्स पर्सनालिटी भी हैं, आप क्या इनोवेशन, एक दो एग्जांपल छोटे से दीजिए हमें, ताकि लोगों को पता चले कि मराठी में आप कैसे, लैंग्वेज में कैसे आप इनोवेशन लेकर आते हैं क्लास। जैसे अभी उमेश सर ने कहा कि भाषा जो है अलग अलग देश में उन्हीं भाषाओं में पढ़ाया जाए, और देयर इज अ रिक्वेस्ट व्हिच इज कमिंग फ्रॉम लॉट ऑफ पीपल दैट शर्मिला मैम यू शुड स्पीक इन तेलुगु एंड यू शुड स्पीक इन मराठी, पीपल आर आस्किंग, इट्स नाइस टू हियर द आवर लैंग्वेज करके, दैट्स आल्सो कमिंग अप एज यू नो। मराठी मध्ये मी सांगेन की आपली भाषा जी आहे, भाषेमध्ये आपल्याला शिकवलं पाहिजे, जसं आपण बघतो की भारताची ओळख काय, यानी हमारी भारत की पहचान क्या है, तो पूरे विश्व में हमारा भारत हमारी संस्कृति और हमारी सभ्यता के लिए पहचाना जाता है, और इसकी सबसे बड़ी वजह है भाषा, जो हमारे अलग अलग स्टेट में अलग अलग तरीके की भाषा बोली जाती है। पण आपण जसं आता तुम्ही विचारलं मला की मराठी मध्ये बोला, आणि मराठी मध्ये जसं इनोवेटिव क्लास, ठीक है, जैसे उषा मॅम ने कहा कि जो जिस तरह से कविता है वो गाकर सुनाते, उसी तरह से आम्ही पण मराठी मध्ये जी कविता है ते आम्ही गाऊन, एखादं इंस्ट्रूमेंट जैसे डफ है तो डफ लेके उनको हम सुनाते है, जैसे कुछ चैप्टर्स हमारे होते हैं उनको हम ड्रामा यूज करते, जैसे सेवन स्टैंडर्ड का एक चैप्टर है गढ़ आलापन सिंह गिला, और तानाजी मूवी अभी आकर गया, तो बच्चों में वो तानाजी को लेके, छत्रपति शिवाजी महाराज को लेके एक जोश भरा हुआ है, तो बच्चे पहले से तैयार होते कि सर मैं शिवाजी बनूंगा, मैं तानाजी बनूंगा,
और फिर हम बच्चों को वो कैरेक्टर हम देते हैं आणि ते कैरेक्टर्स देऊन आम्ही क्लास मध्ये तो जो चैप्टर आहे तो इनोवेटिव पद्धतीने आम्ही शिकवला जातो. उसी तरह से जैसे आप राइटिंग स्किल की बात करते हैं, मराठी मध्ये त्याला उपयोजित लेखन ऐसे मुझसे कहते हैं. जैसे निबंध की मैं बात यहाँ पर करना चाहूंगा, जैसे कि निबंध हमने दे दिया निसर्ग माझा सोबती, यानी जो नेचर है वो हमारा दोस्त है, या फिर माझा आवडता खेळ, यानी आपका जो स्पोर्ट्स है जो बहुत आपका चाहता है. तर असे विषय या इस तरह के सब्जेक्ट हम जब बच्चों को देते हैं, जैसे निसर्ग माझा सोबती, तो हम बच्चों को किसी पार्क में गार्डन में लेकर जाते हैं और वहां पर बिठा कर उन बच्चों से वो सब्जेक्ट जो है वो लिखवाते, जो नेचर से ज्यादा अनुभव उनको मिलता है, एक्सपीरियंस मिलता है और वहां पर अच्छी तरह से उस सब्जेक्ट को वो कर पाते. उसी तरह से माझा आवडता खेळ तो मैदान में लेकर जाते हैं, बच्चे खेल रहे, बच्चे वहां पर बैठ के उस निबंध को लिख रहे, तो इस तरह से वो इनोवेटिव क्लास वहां पर हम लेते हैं. उसी तरह से क्विज हो गया या डम शेराज हो गया या कुछ, जैसे ग्रामर है तो ग्रामर के हम चिट्स बनाते हैं, जैसे वर्ब हो गया तो हम चिट्स बनाते हैं, एक बाउल में रखते हैं, मैक्सिमम बच्चों को वहां पर एक एक चिट उठाने के लिए हम कहते हैं और उस एक चिट में एक एक वर्ड होता है और वर्ड वो बच्चा अपनी चिट ओपन करता है और वो उस वर्ड को पढ़ता है और बाकी कुछ बच्चे हम ऐसे रखते हैं, उन वर्ड्स को लेके एक सेंटेंस वहां पर तैयार करते हैं. उनको पता नहीं कौन सा सेंटेंस कौन से वर्ड में फिट होने वाला है, लेकिन बच्चे इतने होशियार है कि उन वर्ड्स को बराबर कैच करके उनका एक अच्छे से सेंटेंस बना पाते. तो इस तरह से राइटिंग स्किल हो, ग्रामर हो, या आपका चैप्टर हो गया, पोएम होगा, तो इस तरह से इनोवेटिव पद्धति से हम उसे. ऑनलाइन में कैसे होता है, क्योंकि ऑनलाइन की एक बहुत बड़ी परेशानी है काफी स्कूल जी में सर, जी सर. हर स्कूल में जाओ तो हर स्कूल में एक ही बंदा, हर बंदा एक ही प्रॉब्लम बताता है मुझे जी सर, ये ऑनलाइन को कैसे हैंडल कर जी आपके, आप कैसे ऑनलाइन को कैसे हैंडल कर जी सर. ऑनलाइन जैसे हमने अभी यहाँ पर बताया कि पीपीटी एक होती है, राइट, तो पीपीटी तो अभी कॉमन हो गई बिकॉज ऑनलाइन आपको पढ़ाना है, तो पीपीटी में हम इनोवेटिव कैसे कर सकते हैं. तो जैसे बेसिकली हम पीपीटी उनके सामने रखते हैं तो बच्चे अरे ये तो पता है हमें, ये ऐसे ही होता है, तो उसके अंदर नए नए वीडियोज हम डालते हैं और हम टीचर्स उसी पीपीटी को अपनी वॉइस में रिकॉर्ड करते, वॉइस रिकॉर्ड करते हैं और आफ्टर क्लास उन्हें हम वो मेल कर देते, तो बच्चे अच्छी तरीके से उससे सीख पाते हैं. उसमें एमसीक्यू क्वेश्चंस होते हैं, जीके होता है, तो इस तरह से इनोवेटिव होता है, बच्चों के साथ इंटरेक्शन होता है. अलग अलग फेस्टिवल्स हम ऑनलाइन सेलिब्रेट करते हैं, तो उन फेस्टिवल जैसे मराठी भाषा हम राजभाषा दिवस होता है, मराठी राजभाषा दिवस, तो हम क्लास में सेलिब्रेट करते हैं, इवन ऑनलाइन हो या ऑफलाइन हो, तो बच्चों का ज्यादा से ज्यादा पार्टिसिपेशन वहां पर होता है. बच्चे कविताएं, पोवाड़ा हो छत्रपति शिवाजी महाराज का, वो गायन करते हैं और ज्यादा से ज्यादा इंटरेस्ट वहां पर भाषा में दिखाते हैं. तो बच्चों को अगर भाषा से लगाव करना है ना, तो मनोरंजक पद्धति से उनके सामने भाषा को रखना बहुत जरूरी है. थैंक यू अनिल जी, आई थिंक दैट वाज वेरी वेरी इंटरेस्टिंग. इफ यू आर नॉट गोइंग टू क्रिएट अ कॉन्टेक्स्ट देन आई थिंक यू विल नेवर बी एबल टू टीच अ लैंग्वेज टू समबडी. शर्मिला मैम, यू आर हैंडलिंग द चिल्ड्रन हु आर एट अ वेरी वेरी primary level and I would like you ki meer cheppala etla primary children's ki manam idantha cheyali and you can use telugu because lot of people are saying we would like to hear our language. Thank you, sir. Yeah, please go sir, first online la cheptanu online lo eppudu manu share chesthe nenu kanapadnu pilava naaku kanapadu chinna ga kanapadtam kabatti nenu share takku chestanu nenu dani badulu resources ekku use chestanu nenu choopichali anukune danni cutting lu cheskon pettukoni choopisthu unte vaadu naaku కనెక్ట్ అవుతాడు. రీడింగ్ చేయమన్నప్పుడు కూడా ఈ మాక్సిమం నేను చూపిస్తూ ఉంటే ఆ పిల్లడు ఎక్స్ప్రెషన్ పెట్ట, బాబు ఎక్స్ప్రెషన్ పెట్ట, అతను ఎక్కడ స్ట్రగుల్ అవుతున్నాడో నాకు తెలుస్తుంది. ఫస్ట్ ఏంటంటే పిల్లలు టీచర్ని ఇష్టపడాలి, నా మెయిన్ మంత్రం అది. టీచర్ని ఇష్టపడితే సబ్జెక్ట్ ఆటోమేటిక్ గా చదివేస్తారు. ఆ టీచర్ని ఇష్టపడేటట్టు నేను చేస్తాను. The subject they will learn. Very important point. Go ahead, ma'am. Next point. Next. Ne, stories unnai anukondi. Mana stories cheppamante pillalu cheppalaru. Endukante anta vocabulary raadu. Adhe nenu aa story ni oka poetic form lo marchesanu anukondi. Ippudu chudu kundelu, taabelu, pandyamesukunnayi, cheruvu nundi konda daaka ante oka poetic ga, rhythmic ga cheppanu anukondi. వాళ్ళకి ఆటోమేటిక్ అర్థమైంది. ఒకవేళ మిస్ అయ్యాడు, నేను ఎప్పుడైతే ఆ యాక్షన్ చేసి చూపిస్తానో వాటరో లేకపోతే కొండో పరిగెత్తడమో చూపించానంటే ఎక్కడైతే మిస్ అయిందో అది క్యాచ్ చేసేసి చెప్పుకుంటూ వెళ్ళిపోతాను. ఇలా నెంబర్ ఆఫ్ స్టోరీస్ చేయొచ్చు. అదే ఆఫ్లైన్ లో అనుకోండి, అదే స్టోరీని ఏం చేస్తామంటే ఇలా నేర్పి వాళ్ళ యాక్షన్స్ చేస్తూ ఉంటే బ్యాక్ డ్రాప్ లో 4-5 చార్ట్స్ మీద డ్రాయింగ్స్ పెద్ద పెద్దగా గీయిస్తాం, మంచి ఆర్టిస్ట్ చేతి గీయించినప్పుడు అది షో లాగా పెట్టినప్పుడు పిల్లలు చేస్తూ ఉంటారు. ఎవరైనా ఆ లాంగ్వేజ్ రాని వాళ్ళు చూడటానికి వచ్చారు, పేరెంట్స్ కానీ వాళ్ళు కానీ, వాళ్ళు ఏంటంటే వాళ్ళు యాక్షన్ పెట్టి గెస్ట్ చేస్తారు. ఇన్ కేసు వాళ్ళు గెస్ట్ చేయకపోతే బ్యాక్ డ్రాప్ లో వాళ్ళకి స్టోరీ ఉంటది. అలా
She said two things. There are two things. Visual. One visual is that through actions. Second visual, she talked about it drawing on the board so that the vocabulary can be caught up very easily by the child. At this particular time, I want to use one very interesting word, which is called as language poverty. Many children have language poverty. And why I wanted to say this is when Umesh ji was talking about it, that people in Gujarat going for tuitions for Gujarati, I think that is what is called as language poverty. And when in the Punjab, then people next week we may have a Punjabi also. In Punjab, when I go travel with schools across there, I find many people going for tuitions for Punjabi. When they go for that particular language, that means they are poorer in their own language. They may be Gujarati, they may be Punjabi, they may be Telugu speaking, but they lack that vocabulary. Yes, ma'am, please go ahead. వాళ్ళు ఆ స్కూల్ అందులో కానీ ఇప్పుడు చూడండి లెటర్స్ ఇది అందరికీ తెలుసు వైకుంఠ పాండ్యం కానీ ఇక్కడ అన్ని తెలుగు లెటర్స్ అవన్నీ ఇవి షేర్ చేస్తే ఇప్పుడు ఆఫ్లైన్ అనుకోండి మేము స్కూల్లో ఆడిస్తాం లేదంటే ఇంట్లో పేరెంట్స్ అలాగే హౌజీ గేమ్ తంబోలా గేమ్ అది కూడా ఆ స్కూల్ అయితే ఆడిస్తాం ఆన్లైన్ అయితే పేరెంట్స్ ఇంట్లో ఆడిస్తారు ఇలాంటివి చేస్తుంటాం ఇంకోటి లాంగ్వేజ్ చేంజ్ అయ్యొస్తూ ఉంటారు పిల్లలు హఠాత్గా లాంగ్వేజ్ చేంజ్ అయ్యేస్తారు ఏ థర్డ్ క్లాస్ ఫోర్త్ క్లాస్ ఆ ఫిఫ్త్ క్లాస్ చేంజ్ అయినప్పుడు వాళ్ళు స్ట్రగుల్ అవుతారు వాళ్ళు స్ట్రగుల్ అవ్వకుండా ఉండాలి అంటే వాళ్ళ కోసం ప్రిపేర్ చేస్తాం సెట్ ఆఫ్ వర్క్ షీట్స్ కానీ ప్రిపేర్ చేసి స్టెప్ బై స్టెప్ చేసి విత్ ఇన్ 100 డేస్ లో రీడింగ్ రైటింగ్ మినిమం వొకాబులరీ నేర్పించడానికి టార్గెట్ గా పెట్టుకుని నేను ప్రిపేర్ చేసి ఉంచుతాను దానివల్ల ఏంటంటే ఆ బాబు కనీసం కాన్ఫిడెంట్ ఓకే నేను లాంగ్వేజ్ చేంజ్ అయినా కూడా నేను ఇంప్రూవ్ కాగలనని కాన్ఫిడెన్స్ ఇస్తే ఆటోమేటిక్ గా అతను Good one point. She says that in 100 days, I prepare my worksheet in such a stage, which is progressive in nature, which where people can progress in the language and then using multiple strategies, which she's talking about it. But just tell me, Sharmila ma'am, will you be happy to do the classes in online or offline? Sometimes online kuda baane undayi sir. Enduku ante, ippudu chudandi, manadu varaku నానమ్మలు తాతయ్యలు అమ్మమ్మలు వీళ్ళ గురించి పిల్లలు కాసేపు ఏదో అన్నం తినిపించారు లేదా ఆడుకుంటారు పెద్ద పట్టించుకునే వాళ్ళు కాదు పిల్లలు చిన్న పిల్లలు కానీ చేయలేదు ఇప్పుడు నాకు తెలుగుకి వచ్చేటప్పటికి అమ్మమ్మలు నానమ్మలే బాగా పక్కన కూర్చొని చెప్తున్నారు వాళ్ళకి వాళ్ళకి చూస్తుంటే వాళ్ళకి అటాచ్మెంట్ పెరిగింది లాంగ్వేజ్ ఇస్ హ్యుమానిటీ సబ్జెక్ట్ వాళ్ళకి అటాచ్మెంట్ కలుగుతుంది ఆ వే ఆఫ్ ఫీల్ అయితే నేను హ్యాపీ సార్ ఓకే గుడ్ సో వాట్ షీ సేస్ ఇస్ దట్ మై క్వశ్చన్ టు హర్ వాస్ దట్ వెదర్ యు ఆర్ హ్యాపీ విత్ ఆన్లైన్ అండ్ ఆఫ్లైన్ హర్ ఆన్సర్ ఇస్ దట్ Online also has its advantage because by using the language, today the grandmother, grandfather and the family members are coming together and there is a lot of attachment which is happening and I think that's something very, very important, right? So I'll come back to you, ma'am, for the last question a little later because again, I'll go back to Usha, ma'am. Usha ji, aap mere ko ye batane ki koshish kijiye ki you have been a teacher. Now you are an edupreneur. You yourself are trying to become an edupreneur, which is very, very important for you to to establish yourself in this particular space. What do you think must happen to language teachers and language to flourish more? Aapka advice kya hai ki school, because you have been a school teacher, now you have come out of the school for last 1.5-2 years, you have been independent. And now I want you to look from this particular whole perspective ki aapka advice baki language teachers ke liye kya and the same question will I'm going to ask all the other panelists also yeah go ahead ma'am मैं जब स्कूल में थी ना सर तो मैं हिंदी और साइंस क्योंकि मेरा बीएससी ऑनर्स भी है साथ में और फिर बाद में हिंदी में मैंने एमए किया फिर एमफिल किया तो मैं साथ ही साथ सारे चीज़ें कर रही थी और एनुअल डे प्रोडक्शंस में मेरा स्क्रिप्ट राइटिंग चल रहा था फिर बहुत से ऑथर्स के लिए डिमांड आई कि आप प्लीज़ हमारे बुक्स लिखिए तो मैंने हमेशा से शुरू से ही कह सकते हैं ईश्वर प्रदत्त है लोग मिलते गए और कारवां बनता गया तो हम साथ साथ चलते रहे मैंने शुरू से ही किताबें लिखी ये किताब मेरी छपी जब तो ये पागलपंती की हद थी जिसमें मैंने रात रात को जाके वहाँ पर इसके साथ सीडी भी है तो ये वाली बुक मैंने निकाली अपने हिसाब से कि मुझे ये चाहिए कि पोयम लिखूं और साथ में सीडी भी हो इसकी क्योंकि ऐसी चीज मार्केट में नहीं मिल रही थी जिसमें कि जो पोयम बच्चों को सुननी चाहिए आज भी इसकी बहुत कमी है हमें वैसी चीजें नहीं मिलती जो हम बच्चों को सिखाना चाहते हैं बच्चे डांस कर रहे हैं ना किसी भी
सॉन्ग में डांस कर रहे हैं, वो आप देखेंगे उनमें कई शब्द अश्लील भी हैं, पर बच्चों को तो म्यूजिक चाहिए। तो मैंने ऐसी किताबें लिखी जिसमें कि म्यूजिक आ जाए, और ये मैंने पागलपंती की हद थी कि खुद ही मैंने अपने पैसे भी लगाए, स्टूडियो में रिकॉर्ड हुआ, रात रात जाती थी, मेरे साथ लोग साथी आए और साथ ही काम हुआ। मेरा ये कहने का मतलब है कि आपके अंदर बहुत क्षमता है। एक लैंग्वेज टीचर ना खाली किताबों तक सीमित रह ही नहीं सकती, मैं तो छटपटाती रहती थी अब कुछ कर ले अब कुछ कर ले, क्योंकि नुक्कड़ नाटक वगैरह स्कूल में कराए, एनुअल डे के लिए लिखा, और ऑथर्स के लिए, ऑथरशिप के लिए बहुत लोग आए, तो मैं देखती चली और मैंने बहुत पढ़ा इसके। जब मैं एक किताब लिखती हूँ और एक पूरी सीरीज लिखती हूँ, और एक नहीं तीन तीन सीरीज लिखती हूँ, यानी सर मुझे पहले बच्चे की साइकोलॉजी नीचे से ऊपर तक पूरी समझनी है, उसने मुझे बहुत सहायता की। तो मैं यही कहूंगी कि आप कविताएं लिखें, कहानियां लिखें, मेरी भी बहुत छपी हैं, कहानियां भी छपी हैं, फिर मैं कहीं कहीं वॉइस देने लगी। तो अपने आप को स्कूल के साथ तो हम काम कर ही रहे हैं, लेकिन आपकी ये चीजें भी बच्चों के लिए ही काम आ रही है स्कूल में। याद रखिए, अगर मैं स्कूल से अलग हटके भी कुछ कर रही हूँ, वो एक्सपीरियंस भी फिर बच्चों को मिल रहा है। अगर मैं एक स्टोरी टेलर बन रही हूँ, मैंने स्कूल में रहते रहते पिछले 6 सालों में ही अपने आप को प्रोफेशनल स्टोरी टेलर भी बना लिया, तो वो एक जर्नी थी, मुश्किल होती थी बैलेंस करने में। तो सैटरडे संडे में सोने वाला टाइम नहीं था मेरे पास, मैं इस काम पे लगती थी, कहानियां ढूंढना, उनको इनैक्ट करना, क्योंकि लोग पेमेंट दे रहे हैं उसके लिए। मैंने हमेशा टिकेटेड रखा उसको, क्योंकि इट इज अ परफॉर्म, मतलब एक परफॉर्मेंस आर्ट है, ये फ्री नहीं है, तो उसके लिए मुझे मेहनत करनी थी। तो वो मैंने समय लगाया। मैं यही कहूंगी लैंग्वेज टीचर के हाथ एक शक्ति, कलम की शक्ति है, उसको सरस्वती के साथ लक्ष्मी भी है, मतलब लक्ष्मी है, पूरी है। और इन दिनों मैं घर से बैठकर ऑनलाइन टीचिंग कर रही हूँ और देश विदेश तक पहुंच चुकी हूँ, है ना। विदेश के कितने बच्चे मुझसे हिंदी पढ़ रहे हैं इस वक्त, अपने देश के जो साउथ इंडिया में कई लोग हैं जो नॉन हिंदी स्पीकर्स हैं, उनमें से एक लड़का है, बड़ी उम्र का है, वो मुझसे पढ़ रहा है। तो ये कब होगा, क्योंकि मैंने एक लीप लेने की कोशिश की। पैसा शुरू में उतना नहीं, लेकिन कम भी नहीं बोलूंगी मैं, कम भी नहीं बोलूंगी, और आत्मसम्मान अलग है, और मैं हर समय सोच रही हूँ कि मुझे अपना आगे कैसे करना है, क्योंकि मैं एक लैंग्वेज को लेकर चल रही हूँ। आपने जैसे कहा ना कि लैंग्वेज में क्या है, कमी आ गई पावर्टी की, और सच बात है हिंदी का भी यही हाल है सर। और जब पीटीएम होती थी तो पेरेंट्स मुझे आके बोलते, मैम हम क्या करें, हमारी हिंदी ठीक नहीं है इससे। मैंने कहा आप ऐसा बोलेंगे तो बच्चे तो और पीछे छूट जाएंगे, आपने तो कभी नहीं बोलना ये बात। और मैं जब हूँ, आपको मैं जब सजेशन दे रही हूँ, तो आप उसके हिसाब से करिए। और तभी मेरा यूट्यूब चैनल भी मैंने बनाया, ये वही की शुरुआत है, क्योंकि मैं देखती थी बच्चों की गलतियां होती थी, तो मैंने मात्राओं पर काम करना शुरू किया, और वहां से बच्चों को गाइड करती थी कि बेटा ये मात्रा का वीडियो बनाए, इसको देखो और फिर मुझसे बात करो, क्योंकि मैं क्लास में हूँ तब तक तो ठीक है, घर जाके क्या होगा। तो दे रिक्वायर्ड, और फिर आज एक बच्चे को सिखाया, फिर 1 साल बाद फिर नया बैच आ रहा है, तो ये एक बहुत अच्छी चीज बन गई मेरे हाथों में। कहूंगी मेरा बेटा साथ था और हम लोगों ने मिलके काम किया, और आज हमारे सब्सक्राइबर काफी हो चुके हैं, और मुझे इस बात की खुशी है कि अगर आप कमेंट सेक्शन में जाएंगे तो वो इतना कुछ लिखते हैं, मैम और कहाँ कहाँ से लोग जुड़ रहे हैं, मैं तो कितनों को नहीं जानती ना, मैंने तो अपने बच्चों से, स्कूल के बच्चों, अपनी क्लास के बच्चों के लिए बनाया था, लेकिन आज पूरा विश्व जुड़ रहा है इससे। तो मैं ये कहना चाहूंगी कि आपके हाथ में जो शक्ति है, आप उसको उठाइए, निकालिए, बाहर दुनिया तक लाइए, जरूर है, आप पहचानिए अपने अंदर क्षमताएं बहुत है। हम स्कूल की किताबें, स्कूल के उसमें करिकुलम में बंद से जाते हैं, तो आप अलग हटके अपनी पहचान और जरूर बनाइए, हर टीचर को कहूंगी। वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, आई थिंक एवरी लैंग्वेज टीचर मस्ट क्रिएट हिज और हर आइडेंटिटी, and if you can create your identity, people will come and identify you. Now let me go to Umesh ji. Umesh ji, aap kya chahte hain ki Gujarati aisa language ya second language jo bhi ho, isko improve karne ke liye teacher ko kya karna hai, aur kis tarah ka vatavaran hona bhi zaruri hai iske. Aapka advice kya hai, aap kya chahte hain ki kya ho jisse ki ye aur hum aage badhe. जी सर, ऐसा तो क्या है कि लैंग्वेज टीचर्स की सिर्फ हम बात करें तो शायद ऐसा लगता है कि सिर्फ ये लैंग्वेज टीचर्स को ही करना है, सब टीचर्स को ये करने की जरूरत है। जैसे उषा मैम ने अभी बोला कि वैसे ही मेरे थॉट, मेरे माइंड में 23 मार्च 2020 मैंने अपनी यूट्यूब चैनल में अपना जो बच्चों को लिए वीडियो बनाना शुरू किया। अभी 280 वीडियोस मैंने बनाए इस साल।
वेरी गुड, हर रोज एक वीडियो बनाऊंगा बच्चों के लिए और मेरी चैनल में अभी है, बच्चे देखते हैं। आपके चैनल का नाम? आपके चैनल का उमेश नाम? वाला, उमेश वाला, UME उषा जी, आपका चैनल का नाम उषा छाबरा, उषा छाबरा चैनल। ओके फाइन, गुड। यस, तो उसमें बच्चों, जैसे मैम ने बोला कि मैं जिसको पढ़ाते ही वो स्टूडेंट्स को देखते ही है, मगर उसके सिवा भी कई स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो देखते, तो अगर ऐसा ऐसा सब टीचर्स ने शायद किया होगा, और जिसने भी किया है तो अपने स्टूडेंट्स के लिए किया है। मगर एक बात मैं बताना चाहूंगा कि जब आप लैंग्वेज के टीचर्स है, आप मदर टंग के टीचर्स है, मातृभाषा के टीचर्स है, तो उसके प्रति आपकी रुचि होनी चाहिए। सबसे पहली बात, आपकी रुचि होनी चाहिए। दूसरे, अपने कार्य के प्रति लगन होनी चाहिए। भाषा के तत्वों का ज्ञान भी होना चाहिए। ऐसा यहाँ पे तो सेंथिल सर, ऐसा होता है कि जैसे कोई लैंग्वेज टीचर स्कूल में नहीं है, कोई बात नहीं, तो पीटी टीचर है, स्पोर्ट्स टीचर, आप पढ़ा दो गुजराती, ऐसा भी चलता है। तो उसके पास भाषा के तत्वों का ज्ञान नहीं होता, मगर सिर्फ टेक्स्ट बुक आप ओपन करो, पढ़ते जाओ, समझ जाओ, बस यह खत्म हो जाता है लैंग्वेज टीचर्स का काम। नहीं, ऐसा नहीं है। वह शब्द, जो शब्द है, उस शब्द का ज्ञान को व्यवहारिक रूप दे सकना चाहिए। उसमें सरल सुस्पष्ट भाषा का जो उसका उच्चारण, अभी मैं हिंदी बोल रहा हूं, मैं हिंदी नहीं बोलता हूं, मगर मैं हिंदी बोलता हूं तो मुझे मालूम है कि मैं जे जिस तरह से उषा में हिंदी बोलते हैं, उतनी स्वीटनेस, उतनी अच्छी तरह से मैं हिंदी नहीं बोल सकता, मगर ट्राई तो करनी चाहिए ना। मैं पहली बार आपके साथ हिंदी में अभी बात कर रहा हूँ। शिक्षक में उच्चारण की शुद्धता होनी चाहिए, वो गुजराती हो, इंग्लिश हो, या फिर हिंदी हो, कोई भी लैंग्वेज हो। सद्गुणों का भंडार होना चाहिए, सहृदय होना चाहिए, उसमें बालकों के साथ सहयोग करना आना चाहिए, और फ्रेंडली होना चाहिए बच्चों के साथ। अगर ऐसा करते हैं तो मुझे नहीं लगता कि कोई भी लैंग्वेज टीचर्स को लैंग्वेज के प्रति रुचि करने के लिए, बच्चों को अट्रैक्ट करने के लिए कुछ नया करना चाहिए। और साथ में जैसे उषा मैम ने बोला कि साइकोलॉजिकली बच्चों को हमें समझना है, तो थोड़ा बहुत नॉलेज एक टीचर्स के पास साइकोलॉजी का होना चाहिए कि ये बच्चा ऐसी हरकत करता है तो क्यों करता है, क्या इसके पास, इसके पीछे क्या रीजन होना चाहिए। और एक, अगर आपके पास बायोलॉजी की लैब है, फिजिक्स की लैब है, केमिस्ट्री की लैब है, मैथ्स की लैब है, तो एक लैंग्वेज की लैब होनी चाहिए। लैंग्वेज का एक कक्ष होना चाहिए, जिस कक्ष में आप जाइए तो सारा गुजराती लैंग्वेज का एटमोस्फियर होता है, एक कक्ष में आप जाए तो हिंदी लैंग्वेज का एक एनवायरनमेंट होना चाहिए। अगर ऐसा होता है तो मुझे नहीं लगता कि और कुछ नया हमें लैंग्वेज के लिए करना है। एक कक्ष की आवश्यकता है, जरूर है वो। लेकिन ये सब सारा इंफ्रास्ट्रक्चर फिर भी खड़ा हो जाता है। लेकिन मेरी आज सबसे बड़ी परेशानी है कि काफी लोगों के अंदर वो एक फीलिंग होती है कि हमारा मैनेजमेंट इसे नहीं मानेगा, नहीं हो सकता, नहीं कर सकते हैं। और मेरा जो एक प्रयास है आज इस कार्यक्रम का, भी प्रयास केवल इतना ही है कि आप जैसे लोगों ने, जैसे आपको इनोवेशन पिछले 2015 से आज तक कर रहे हैं, 2021 पिछले 6 साल से आप हर साल इनोवेटिव थिंग्स ले जाकर आप गवर्नमेंट के एग्जीबिशन वगैरह में पार्टिसिपेट करते हैं। लोग कहते हैं कि नॉर्मली एडेड कॉलेज के टीचर्स को तो क्या यार, आराम से तनखा लो और सो जाओ करके नॉर्मली एक मानसिकता होती है, यू नो, एक्सपोजर दे, पीपल नॉर्मली थिंक दैट देयर। बट आई थिंक आई लव द पॉइंट दैट पैशन टुवर्ड्स लैंग्वेज, द सब्जेक्ट व्हाटएवर इट इज, चाहे वो हिंदी हो, इंग्लिश हो, गुजराती हो, मराठी हो, जो भी हो, बट द पैशन टुवर्ड्स दैट लैंग्वेज इज समथिंग वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। सेकंड पॉइंट अगेन, लाइक व्हाट उषा जी सेड, यू टॉक्ड अबाउट इज कॉन्टेक्चुअलाइजेशन। हाउ ब्यूटिफुली कैन आई कॉन्टेक्चुअलाइज द लैंग्वेज इज अगेन समथिंग विच इज माई की टेक अवे। एंड द थर्ड थिंग विच यू टॉक्ड अबाउट इज दैट योर वॉइस मॉड्यूलेशन। एवरी टीचर, दैट इज वेयर द लैंग्वेज टीचर्स आर नॉट रेलवे स्टेशन अनाउंसमेंट्स, आई कॉल देम रेलवे स्टेशन अनाउंसमेंट्स। खाली वो एक लैंग्वेज ही क्लास होती है जहां पर मॉड्यूलेशन ऊपर नीचे वी आर एबल टू सी, बट व्हेन इट कम्स टू अदर क्लासेस, यू नो, ए प्लस, यू नो, सॉरी, आई एम जस्ट गिविंग एस एन एग्जांपल, आई एम नॉट अगेंस्ट मैथ, साइंस और एनी अदर लैंग्वेज, बट व्हाट आई बिलीव इज दैट द फ्लो ऑफ लैंग्वेज इज इक्वली इंपॉर्टेंट। द मॉड्यूलेशन इज अगेन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बट आई थिंक यू सेड इट, यू नेल्ड इट उमेश जी, धन्यवाद। अब अनिल जी से पूछता, अनिल जी आप बताइए कि आपके अनुसार
वो क्या होना चाहिए जिससे कि मराठी और अच्छे ढंग से आगे आए, मराठी पढ़ाने वाले टीचर्स को और प्रोत्साहन मिले, क्या करना चाहिए एज ए टीचर? व्हाट इज योर ओपिनियन? जिस तरह से उषा मैम और उमेश सर ने जो कहा उससे मैं सहमत हूँ बिल्कुल, जो करे वो बहुत तारीफ काबिल है, लेकिन हम देखते हैं कि भाषा जो है वो हमारी शिक्षा और प्रगति की एक तस्वीर है, और इसी तस्वीर को यानी भाषा को बच्चों में अपनापन लाना बहुत जरूरी है। और ये अपनापन लाने के लिए जैसे उमेश सर ने बहुत अच्छे जैसे एक भाषा का एक कक्ष होना चाहिए, लेकिन वहां पर फिर भी इंफ्रास्ट्रक्चर और बाकी सब बातें वहां पर आती है। तो मेरा मानना यह है कि बच्चों के प्रति अगर भाषा को लेकर अगर लगाव हो जाए या प्रेम बढ़ जाए उसके लिए क्या करना चाहिए, तो आपको छोटे छोटे कॉम्पिटिशन्स लेने चाहिए। जैसे अलग अलग हमारे जो इम्पोर्टेंट डे सेलिब्रेशन होता है, जैसे हमारे यहाँ पर कथाकथन, गायन, वक्तृत्व स्पर्धा या भाषण जिसे हम कहते हैं, या जैसे अभी शिव जयंती आ गई तो शिव जयंती के दिन हम अलग अलग फोर्ट बच्चों से बनवाते हैं। जैसे लॉकडाउन के पहले जो साल गया तो हमने अलग अलग फोर्ट्स बच्चों से बनाया, उनके नाम उनके कैरेक्टर्स वहां पर दिए, तो बच्चों को भाषा के प्रति एक लगाव हो जाता है, एक प्रेम हो जाता है। और धीरे धीरे जैसे अगर आप कोई भी चैप्टर हो या कोई भी सीधा टेक्स्ट बुक खोलकर पढ़ाना शुरू करेंगे तो बच्चे ज्यादा आपसे आप पर ध्यान नहीं देंगे। तो इसकी जो शुरुआत है तो ऐसे मनोरंजक पद्धति से अगर हम करेंगे तो बिल्कुल भाषा जो है वो विद्यार्थियों के नजदीक आसानी से पहुंच सकती है। और बच्चे जिससे हम अपना बचपन जो है वो कहानी और जो कविता है उनसे तो शुरू हुआ है, और कहानियां कहाँ से आते हैं? तो बुक से आते हैं। तो धीरे धीरे हम बुक्स की तरफ पढ़ने लगे, बढ़ने लगे, और इस तरह से हमारा एजुकेशन शुरू हो गया। तो एक्टिविटी जो है आज हम बहुत इंपॉर्टेंट है, तो एक्टिविटी के माध्यम से हम भाषा को और एक ऊंचे लेवल पर लेकर आ सकते हैं। थैंक यू अनिल जी फॉर योर पॉइंट्स। आई थिंक इट्स वेरी इंपॉर्टेंट दैट वी नीड टू कनेक्ट टू द लोकल, यू नो, टू दैट पर्टिकुलर एनवायरमेंट व्हिच इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। शर्मिला गारु मीर चेप्पाला, व्हाट इज दैट यू थिंक नीड्स टू बी डन बाय द लैंग्वेज टीचर्स फॉर देमसेल्फ एंड फॉर द लैंग्वेज? బేసిక్స్ కరెక్ట్ గా ఉంటే, ఫౌండేషన్ బేసిక్స్ కరెక్ట్ గా ఉంటే పిల్లవాడు ముందు లాంగ్వేజ్ చదవడానికి భయపడదు. అది మనం ఇవ్వగలిగితే వాడు ఇంప్రూవ్ ఆడు ఖచ్చితంగా చదువుతాడు. రెండోది ఆ బేసిక్స్ మనం ఇవ్వాలి, ఆ కాన్ఫిడెన్స్ వాళ్ళకి పర్ఫెక్ట్ గా ఉండాలి. సెకండ్ వచ్చి ఆ లాంగ్వేజ్ టీచింగ్ ఎప్పుడు సింపుల్ వేలో ఉండాలి, ఎక్స్ప్లెనేషన్ సింపుల్ గా ఉండాలి, కమ్యూనికేషన్ సింపుల్ గా ఉండాలి. ఇప్పుడు చూడండి అంటే కొద్ది వరకు నేర్చుకుంటే ఆ తర్వాత ఆ లాంగ్వేజ్ లిటరేచర్ కాదంటే ఫర్దర్ వెళతారు. ఇప్పుడు చూడండి సుధామూర్తి నావెల్స్ చాలా మంది చదవడానికి ఇష్టపడతారు, ఇంగ్లీష్ బాగా రాని పిల్లలు కూడా చదవడానికి ఇష్టపడతారు. ఎందుకంటే ఆవిడ లాంగ్వేజ్ చాలా సింపుల్ గా ఉంటుంది ఆవిడది. అదొకటి సార్. రెండు, పేరెంట్స్ కమ్యూనిటీలో ఒకటి చేంజ్ రావాలి లాంగ్వేజ్ గురించి. ఆ అవేర్నెస్ కోసం మనం వర్క్ షాప్స్ పెట్టాలి పేరెంట్స్ కూడా. ఇంకో విషయం ఏంటంటే కమ్యూనికేషన్ విత్ కామన్ పీపుల్ ఎప్పుడు సెకండ్ లాంగ్వేజ్ లోనే ఉంటుంది. ఫర్ ఎగ్జాంపుల్ మరి అవర్ ప్రైమ్ మినిస్టర్ మిస్టర్ నరేంద్ర మోడీ మన్ కీ బాత్ ఎప్పుడు హిందీలో ఉంటుంది. ఎందుకు? ఆయనకి ఇంగ్లీష్ రాదని కాదు కదా, నెంబర్ ఆఫ్ మ్యాక్సిమం నెంబర్ ఆఫ్ వాళ్ళు రీచ్ అవటం కోసం. అలాగే ఇప్పుడు పిల్లవాడు ఇంగ్లీష్లో మాట్లాడి ఇంగ్లీష్లో ఫ్రెండ్స్తో మాట్లాడి ఇలా వెళ్ళిపోతే కామన్ పీపుల్తో అతను ఏమాత్రం టచ్ లేకుండా పోతుంది. కాబట్టి ఆ కామన్ పీపుల్ ఆ టచ్ కాబట్టి సెకండ్ లాంగ్వేజ్ తెలియాల్సిందే ప్రతి ఒక్కళ్ళకి. ఇంకా ఆ తర్వాత స్టేటస్ లాంగ్వేజ్ టీచర్స్కి వచ్చేటప్పుడు లాంగ్వేజ్ టీచర్లకి ఎక్కువ అంటే లాంగ్వేజ్ టీచర్లకి సమ్ ఎక్స్చేంజ్ ప్రోగ్రామ్స్ ఉండాలి. ఇప్పుడు చూడండి, ఇప్పుడు మేమంతా ప్లాట్ఫామ్ మీద కూర్చున్నాము, అనిల్ సార్ ఏం చెప్తున్నారు, ఉమేష్ సార్ వాళ్ళ ఐడియాలు వాళ్ళు చెప్పారు, నాకు కూడా కొన్ని ఐడియాలు వచ్చినాయి. కాబట్టి అది ఎక్కువ జరగాలి, స్టేట్ వైజ్ లేకపోతే నేషనల్ వైజ్ అది ఎక్కువ జరగాలి. ఇంకోటి ఇప్పుడు నేను చేస్తాను పప్పెట్ షో చేస్తాను నేను. పప్పెట్ షో అంటే ఒక తోలు బొమ్మలాట తెలుగులో. అది ఒకప్పుడు ఏంటంటే జస్ట్ లైటింగ్ పెట్టేసి చేస్తారు, కానీ ఇప్పుడు దాన్ని ఏంటంటే ప్రెజెంట్ సిచ్యువేషన్ ఎండేంజర్డ్ యానిమల్స్ అయితే టైగర్ మొన్న చంపేశారు, టైగర్ పాయింట్ ఆఫ్ వ్యూ ఏంటి, లేకపోతే స్పెషల్ కిడ్ ఒక స్పెషల్ కిడ్ ఉన్నప్పుడు స్పెషల్ నీడ్స్ కిడ్ ఉన్నప్పుడు ఆ మదర్ బాధ ఎలా ఉంటుంది పిల్లలు, అండ్ అది ఇన్క్లూజివ్ ఎడ్యుకేషన్. ఇప్పుడు సిబిఎస్ఈలో ఆ పిల్లలు చూస్తారు కాబట్టి ఆ పిల్లలు దాని నుంచి ఒక స్టోరీ అల్లుకుని పప్పెట్ షోలో మేము చేస్తాం అనమాట. దాంట్లో ఏంటంటే 8 to 9 స్టూడెంట్స్ కోఆర్డినేషన్, ఒక స్టూడెంట్ నరేట్ చేస్తూ ఉంటే 6 students or 7 students ఆ పప్పెట్స్ ఆ స్టోరీ తగ్గట్టు ఆడిస్తూ ఉంటారు. అదే టైంలో మ్యూజిక్ అతను మ్యూజిక్ ఇస్తాడు. వీళ్ళతో ఏ మధ్యన కోఆర్డినేషన్ లేకపోయినా కూడా అది కష్టమైపోతుంది. అలా వాళ్ళు స్కిట్లు అయ్యండి, ఏనేయండి, ఏదన్నా అయ్యండి. ఇంకొక లాస్ట్ పాయింట్, ఇప్పుడు చిల్డ్రన్, ఇప్పుడు చూడండి మన పిల్లలకి వీళ్ళకి రామాయణం కూడా తెలియట్లేదే, 7th class వచ్చారు, 8th class వచ్చారు, రాముడు సీత గురించి తెలియట్లేదు అనుకుంటున్నాం మనం. పోనీ తెలియదు, ఓకే. ఎందుకంటే ఒకప్పుడు అట్లా అమ్మమ్మ నాన్నమ్మలు చెప్పేవాళ్ళు, ఇప్పుడు చెప్పట్లేదు. ఓకే,
మనం ఎందుకు చేయకూడదు? ఇప్పుడు మనం టెక్నాలజీ అంటున్నాము, ఇవన్నీ చెప్తున్నాం కదా, ఎందుకు లాంగ్వేజ్ టీచర్స్ ఆడియో స్టోరీస్ ఇంత చెప్పిన ఆడియో స్టోరీస్ చేసి పేరెంట్స్ కి రీచ్ అయ్యేటట్టు చేయాలి? అంటే ఇప్పుడు మనకు వాట్సాప్లు ఉన్నాయి, లేకపోతే మనం ఏదో హోంవర్క్లు పంపించు, దాంట్లో పంపిస్తే అదే పిల్లవాడు ఆ స్టోరీస్ వింటూ పడుకుంటాడు కదా, అంటే మంచి హ్యాపీగా నిద్రపోతాడు కదా, నిద్ర కూడా మంచిది కదా. అలా మనం ఎందుకు చేయకూడదు? లాంగ్వేజ్ టీచర్ చెయ్యగలం, మనం రీచ్ అవ్వాలి, మనం రీచ్ అవ్వాలి. ఓకే, పేరెంట్ మన దగ్గర పేరెంట్ ఇంట్రెస్ట్ తెచ్చుకునే వరకు మనం రీచ్ అవ్వాలి వాళ్ళని. Correct. I think what Sharmila ma'am said is something very, very interesting and important for the benefit of everybody out here who are participating across the country and outside the country. She says, why people don't speak in language? First and the foremost thing, the fear of not knowing the basics. Basics, if it is not right, then I think you always have a fear of not learning the language. Second important thing is that you are a teacher, you may have good vocabulary, but when you are working with children, make it very simple. It should be as simple as possible for people to basically understand, appreciate. The third part, what she talked about is very, very important, is the mindset of people. The mindset against, languages, how exactly it gets used and how emotionally. Because for me, when I tell, a comment our dear friend from Umesh Jigwedi, I say, came che, so he will immediately answer me like, what? Majama che. Okay. So now what happens, there is an emotional connect through this language, just by using one particular word. Just using one particular word, we are emotionally connected now. And this is the advantage, I think, what she basically talked about it. And then she also talked about, I think, very, very interesting thing. There are some attempts which have been done to make around, community language, which can we have 1 lakh readers in Gujarati? Can we have 1 lakh students reading in Marathi? And if all language teachers can come together and every school can at least identify some 10 or 20 storybooks which everybody will read, and it says like, aaj tak, today when now I think again we are on lockdown, now everybody is taking sari challenge and this challenge on Facebook. So I think it's better that can we create a small community among the language teachers? I think it's possible and doable. Can we create a community of readers? I think that is something very, very important, which she kind of, touched upon it. And she says, we need a lot of exchange. And my request is, so all the managements who are seeing this particular program or who will see this particular program after this particular show gets over, my request to you is that create opportunity not only for science teachers to go from one school to another school, but also create opportunity for language teachers cross languages. If you try to look at what Anil said and what Umesh said and what Usha and Sharmila said, all four of them spoke about the same point, contextualizing to their environment. Like when Anil took the children outside the classroom, Umesh said that I want a classroom, a room itself of a whole language itself. Whereas Ushaji said that I believe in writing, I believe in digitization. So students need certain things that has to be kind of done for this particular person. So Sharmila ji, thank you very much for, saying all four of you for sharing. Just again, I will go back in the same kind of format. Sharmila ji, one line, maximum 1 minute. What do you think your experience was as last 1 hour as a language teacher in this forum? Sir, నేను ఇక్కడ అల్ల నాలుగు ఐడియాస్ నేను కొన్ని ఇన్పుట్స్ తీసుకున్నాను. రెండు, అంటే ఇలాంటి ప్లాట్ఫామ్ మీరు కల్పించినందుకు థ్యాంక్ యూ వెరీ మచ్ సార్. ఇదే కంటిన్యూ చేయాలి అనుకుంటున్నాను సార్. అంటే ఇప్పుడు ఐడియా వచ్చింది కాబట్టి మేము మిగతా లాంగ్వేజ్ టీచర్ కలిస్తే వాళ్ళు ఎలా చేస్తున్నారు, మేము ఎలా చేస్తున్నాం, ఐడియాస్ ఇది అవుతుంది, మా టీచింగ్ స్కిల్స్ కూడా డెవలప్ అవుతాయి. గుడ్ అనిల్, ఏక్ లైన్ మే యే బతాయే కి ఆజ్ కా సెషన్ కైసా రహా, ఆప్ క్యా చాహతే హై కి ఇస్ సెషన్ కో ఆగే కైసే, ఇస్ మషాల్ కో ఆగే కైసే లే జా. जी सर, ये सेशन बहुत बढ़िया था. चार राज्य से हम यहाँ पर एक दूसरे को मिले, एक दूसरे की बातें शेयर की, और लैंग्वेज को जो एक प्लेटफॉर्म मिलना चाहिए जो आपने यहाँ पर हमें उपलब्ध करके दिया, आई होप कि यहाँ से ये जो मैम का, जैसे उषा मैम का वर्ड था, कारवा बनता चला जाएगा. तो जरूर हम चार है, 4 से 8, 8 से 12, और धीरे धीरे ये कारवा जरूर बनता जाएगा सर. गुड, थैंक यू उमेश जी.
चले जा रहे थे जाने वे मंजिल, मगर रास्ते में लोग मिलते गए और कारवा बनता गया। उषा मैम, मनील जी, शर्मिला मैम, और जैसे ऐसा लगता है कि पूरा भारत के साथ में बात कर रहा हूँ। ये जो आपने एक पहल की है, तो एक हमारी जो यूनिटी है वो यहाँ पर हम लोगों को दिखा सकते हैं कि यहाँ पर हिंदी की, गुजराती की, मराठी की, तेलुगु की या फिर कोई और लैंग्वेज की नहीं, मगर भारत की बात है। और ये एक बात मैं जरूर कहना चाहता हूँ कि लैंग्वेज टीचर हो या कोई भी टीचर्स हो, मगर वो पढ़ता रहना चाहिए। मेरी खुद की लाइब्रेरी है, आप बैकग्राउंड में देख रहे हैं, मेरी घर की लाइब्रेरी है, ये स्कूल या ऑफिस नहीं है। तो आप अगर पढ़ेंगे तो 100% बच्चे में ये सब ऑटोमेटिकली आएगा ही। और शिक्षक का कार्य केवल विषय को विशेष बनाना नहीं है, उसको ज्ञान कराना नहीं है, मगर उस बच्चे को, उसके अंदर रहा जो मानव है, वो हमें बाहर लाना है। शायद मुझे ऐसा लगता है कि ये जो सेशन का दौर आप चला रहे हैं, उसमें हम स्टूडेंट के अंदर छिपा हुआ जो मानव है, मनुष्य है, वो हम शायद बाहर ला सके। जो एक यंत्र बन रहा है, एक ऑटोमेटिक सिस्टम बन रही है, यहाँ पे LKG में माल आपने डाला और प्रोसेस हो गई, आफ्टर 12th बाहर निकला, ये जो प्रोसेस अभी मैकेनिकल प्रोसेस चल रही है, उससे हमें बाहर लाने की जरूरत है। मैं शायद इस माध्यम से आपसे कहना विनती करता हूँ सर, कुछ ऐसा करिए, ऐसा कुछ करिए कि जिससे हमारा जो ओरिजिनल बेसिक जो एजुकेशन की नीड है वो हम बच्चों तक पहुंचा सके। थैंक यू उमेश जी, बहुत बहुत धन्यवाद कि आपके जो पॉइंट्स है काफी वैलिड थे। उषा मैम, उषा जी बोलिए। लेकिन उषा जी से पहले मेरी एक रिक्वेस्ट है, जितने भी लोग ये प्रोग्राम देख रहे हैं, यदि आप किसी ऐसे टीचर को जानते हैं जो पंजाबी में काफी अच्छा हो, बंगाली में अच्छा हो, एसमीस में अच्छा हो और कन्नड़ा में अच्छा हो, इन चारों भाषा में, उन्हें मुझे संपर्क करने के लिए कहिए, ताकि मैं अगले एपिसोड में इन चार भाषाओं के रिप्रेजेंटेटिव को भी लेकर आ जाऊं। मेरे को काफी ये खबर आई कि जैसे मैंने इस तरफ का दिया तो उन्होंने बोला सर आपने साउथ और नॉर्थ को तो दे दिया, अब बार बार हिंदी को दो बार ले आए सर करके, लोगों ने मेरे से कंप्लेन भी की इस पर्टिकुलर बात की। तो मैंने इनको ये आश्वासन देता हूँ कि मेरे अगले एपिसोड में वी विल ट्राई टू गेट वन बंगाली, वन एसमीज, वन फ्रॉम कनाडा एंड वन फ्रॉम पंजाब, सो दैट एटलीस्ट वी हैव काइंड ऑफ कवर्ड द कैनवास ऑफ कंट्री एंड इट इज अ ब्यूटिफुल वर्क आई थिंक विच इज बीन। Yes, उषा जी, उषा मैम आपका फाइनल। सर बंगाली तो बंगाल से ही होना चाहिए या गुजरात का चलेगा? वो बात करेंगे इसके बारे में सेशन के। देखिए मेरे लिए तो सारी भाषाएं बहुत सुंदर है। अब जैसे शर्मिला जी जितना बोली हैं, एक भाषा टीचर होने की वजह से मैं उनकी काफी बातें समझ पाई हूँ, चाहे मुझे ये भाषा नहीं आती थी, लेकिन उनकी बातें वो जो बोल रही हैं वो मिल रहा है। इसी तरह उमेश जी, मुझे गुजराती आती तो मुझे समझ आ गई थी, आपका चुटकुला भी समझ आ गया था, है ना। तो इसी तरह मैं असम में रह के आई हूँ, बंगाल मेरे को बंगाली आती है, एसमीस आती है, पंजाबी आती है, हिंदी आती है, संस्कृत आती है, बंगाली है। तो क्या हो रहा है, मैं इतनी भाषाएं जानते हैं, मुझे पता है कि भाषा में क्या छुपा हुआ है। जो अपनत्व की आपने बात की, वो जो सिंगल केम छो सारुदी जो बोला आपने, इतने ये जो मिल जाना मुझे यहाँ दिखाई दे रहा है। तो अगर इस तरह से सारे भाषा के टीचर जब आके, अगर ये लॉकडाउन खुल जाए तो और अच्छा हो जाए, जहां पर हम लोग इकट्ठे इतनी सारी चीजें एक्सचेंज कर सकते हैं, और एक भाषा में अगर हो रहा है सारे भाषा में हो सकता है वो। अब उमेश जी जितना अच्छा काम कर रहे हैं, जो भी इनोवेशन कर रहे हैं, अगर वो सबके साथ ऐसे प्लेटफॉर्म पे शेयर हो तो क्यों ना हम सब ग्रहण करें उसको। ऐसे शर्मिला जी और अनिल जितना आप करें, और पिछले भी हमने आपका देखा था वेबिनार सर, उसमें भी जो हुआ था, तो मुझे बहुत अच्छा लगा कि इस तरह से कई आइडियाज मिल रहे हैं हर टीचर के पास। देखिए अपना आइडिया, अगर मैंने 24-25 साल एक स्कूल में लगाए हैं तो बहुत कुछ संग्रह किया हुआ है, और वो धीरे धीरे अब मैं अपने ऑनलाइन में लगा रही हूँ। ऐसे आप लोग अपने अपने फील्ड से आ रहे हैं, इतने इतने सालों का एक्सपीरियंस है, जरूर बहुत काम हुआ हुआ है, तो उस काम को भी इकट्ठा होने की आवश्यकता है। ये अभी छिटका हुआ है जैसे आपने कहा, तो आपने जो काम किया है ये सबको इकट्ठा करने का, ये बहुत अच्छी बात है। लेकिन कहीं और इसको और ऊंचाई देने के लिए, जहां एक्सचेंज की, चलो एक आदमी आज बता रहा है मैं ये करता हूं, है ना, तो बाकी सब लोग हम लोग लिख लें, और फिर हमने जो किया वो हम अगली बार एक एक करके एक एक स्पीकर आते जाए बताते जाए, और सारी भाषाओं वाले लोग बैठे,
कोई जरूरी नहीं कि अगर मैं हिंदी में बोलूँ तो ये हिंदी के लिए एप्लीकेबल, ऐसा नहीं है, ये सभी चीजों के लिए एप्लीकेबल होगा। तो मुझे ये गुड लगता है कि सारी भाषाओं के टीचर्स को साथ होना चाहिए और एक व्यक्ति एक वक्ता बन जाए, एक बार के लिए सब सुने और हम अप्लाई करें और अगली बार कोई दूसरा वक्ता बन जाए वहां। देखिए मेरे साथ, थैंक यू वेरी मच उषा जी, आपने जो कहा और आप चारों का जो जो पॉइंट्स हैं आई थिंक मेरे लिए काफी इम्पोर्टेंट है। मैं तो खुद ये सोच रहा था कि ऐसा ये कार्यक्रम होने के बाद ये अभी जैसे मेरे को ऑलरेडी आ गया कि सर इट्स माय रिक्वेस्ट प्लीज ऐड सेलेक्ट वन कनाडा स्कॉलर, यस वी विल ऐड वन कनाडा स्कॉलर, एक बंगाली स्कॉलर, एक SMS, एक पंजाबी, दिस इज द फोर लैंग्वेजेस व्हिच आई एम गोइंग टू टच अपॉन बिकॉज माय इंटेंशन ऑलवेज हैज बीन दैट कैन वी ब्रिंग सी फॉर मी आप चारों के चारों लोग अनसंग हीरोज हैं। मैं किस लिए आप चारों को अनसंग हीरो की बात इसलिए कह रहा हूं कि आप साइलेंटली अपने स्कूलों में अपना काम कर रहे हैं, लेकिन आप लोगों को तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं धन्यवाद भी देना चाहता हूँ, आपके मैनेजमेंट्स को भी धन्यवाद देना चाहता हूँ तीनों स्कूल के जहां पे मतलब आप लोग आए हैं, क्योंकि उन्होंने आपको परमिट किया कि इस तरह के एक फोरम में आने के, क्योंकि कई मैनेजमेंट्स अलाउ नहीं करते कि हमारे स्कूल के जो सीक्रेट है वो सारी दुनिया को पता चल जाएंगे। तो आई थिंक ये एक बहुत बड़ी बात है कि जो तीनों के तीनों आए, तीनों मैनेजमेंट मैनेजमेंट्स ने आपको ये मौका दिया, आई थिंक दैट इटसेल्फ टॉक्स अबाउट कि देयर इज अ विलिंगनेस, देयर आर राइट थिंकिंग पीपल, देयर आर राइट थिंकिंग द पीपल हु वांट टू डू ऐड वैल्यू टू द कम्युनिटी कमिंग टुगेदर। कि मेरा एक छोटा सा प्रयोग था, ये खाली एक छोटा सा प्रयोग है, एक एक्सपेरिमेंट था। उषा जी आपने तो कह दिया कि हर बार एक एक भाषा से आए बाकी लोग आए, मैं आप लोगों से अनुरोध करता हूँ कि आप चार पांच लोग, मैं आप सबके नंबर देता हूँ एक दूसरे को, आप लोग शुरू कीजिए और उस कार्यक्रम में मुझे बुलाइए, मैं भी एक श्रोता के रूप में आके वहां बैठूंगा। आई विल कम एंड सिट लाइक अ ऑडियंस इन दैट पर्टिकुलर प्रोग्राम Which is going to be very important. सर इसमें बहुत बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, जो मुझे लगता है जैसे उमेश जी के पास जो भंडार है, जो मुझे लग रहा है, और शर्मिला जी के पास अपना है, आपके पास अनिल जी, ये जो जितना ड्रामा और डांस है सब इकट्ठा करके जो भी आप कर रहे हैं, मतलब इतना भंडार अपने आप में ही यहाँ पर इतना है, तो अगर हम चार मिलते हैं तो ये 100 बन जाएगा आगे जाके। तो एक कोशिश है और आप लोग कोशिश की, जैसे कुछ लोगों ने जैसे आके मुझसे कहा कि इंग्लिश के लिए कुछ करने की कोशिश, तो मैंने उनसे इतना अनुरोध किया कि मैं इंग्लिश के अगेंस्ट नहीं हूं, आई लव ऑल द लैंग्वेजेस बिकॉज एट द एंड ऑफ द डे इट इज इंपॉर्टेंट फॉर सर्टेन कॉन्टेक्स्ट एट डिफरेंट प्लेस, एंड व्हाट इज बीइंग सेड बाय ऑल ऑफ यू इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। माय रिक्वेस्ट टू ऑल ऑफ यू फर्स्ट ऑफ ऑल इज माय हार्टफेल्ट थैंक्स टू ईच वन ऑफ फॉर टेकिंग योर टाइम ऑन संडे आफ्टरनून टू यू नो स्पेंड विद अस एंड शेयर व्हाट यू हैव, because it is very important what we learn we share, then only it multiplies. And my request to all the audience and participants who are seeing there is that whenever you try, apply, get some results, please do recognize Sharmila, Anil, Umesh, Usha ji, Dr. Rajeshwari and Jayanti ma'am, because these six teachers who have given whatever they thought is right, but all you know, all of you who have kind of done, I think amazing work you are doing. Please continue. Please continue. And that's my request to all of you. बाकी लोगों से खाली मेरी इतनी request है कि देश में आज परिस्थिति उतनी कोई खास नहीं है. Everywhere we are not getting the right kind of information. हर जगह पर आज देख लीजिए, हर जगह पर आप देखने की कोशिश कीजिए आज की तारीख में, हर व्यक्ति यही कोशिश कर रहा है, हर व्यक्ति खाली यही बताने की कोशिश कर रहा है कि ये सही है, वो सही है, ये ऐसे हो रहा है, ये ऐसे हो रहा है करके, लेकिन आप टीचर हैं, आप हर व्हाट्सएप और जितने भी ये यूनिवर्सिटीज हैं, ये जितने भी आपको ज्ञान देते हैं ना कोविड कोविड रिलेटेड और उसके उसके इर्द गिर्द जो पॉलिटिक्स, उससे बाहर रहिए, दो एक की जगह पर दो बार चेक करिए कि जो इंफॉर्मेशन आप आगे फॉरवर्ड करने की कोशिश कर रहे हैं वो इंफॉर्मेशन क्या सही है। यदि वो सही है और आप जानते हैं कि आपको उस पर कॉन्फिडेंस है, आपने 10 लोगों से उसको वेरीफाई किया है, उसके बाद ही उस चीज को आगे फॉरवर्ड कीजिए। नहीं तो आज इतना ज्यादा कंफ्यूजन है, इतना ज्यादा भय लोगों के दिमाग में है, आज लोगों के दिमाग में इतना भय फैला हुआ है, क्योंकि उस भय के भय में ही काफी लोग आज परेशान है। तो मेरा रिक्वेस्ट सारे के सारे टीचर्स जो इस प्रोग्राम में आज जुड़े हैं, जो इस प्रोग्राम को देखेंगे, आप लोगों के साथ खाली मेरा इतना रिक्वेस्ट है कि जाइए, लोगों को इस पर्टिकुलर बात के बारे में बताइए और
ये कोशिश कीजिए कि यदि हम किसी एक व्यक्ति को अपने घर के आसपास हेल्प कर सके इस दौरान, आई थिंक टीचर बनने का जो हमारा एक इम्पॉर्टेंट रोल है वो रोल ऑटोमेटिकली कंप्लीट। इस आशा के साथ वही रिक्वेस्ट है जो मैं हर बार करता हूँ, स्टे सेफ विद योर फैमिली मेंबर्स, लॉकडाउन हैज ऑलरेडी स्टार्टेड एंड आई थिंक थैंक्स कि हमने भी आज सेशन को ऑलमोस्ट 1.5 घंटा कर दिया। नॉर्मली 1 घंटा 1 घंटा 10 मिनट में खत्म करता हूँ, लेकिन आज 1.5 घंटा था क्योंकि मैक्सिमम पीपल आर ऑन लॉकडाउन, सो वी शुड बी एबल टू डू समथिंग विच इज क्रिएटिव एंड यूजफुल फॉर एवरीबडी। नमस्ते, स्टे सेफ विद योर फैमिली विद ऑल योर मास्क। गुजराती अंत नथी आरंभ छे विदाई, मतलब ये सेशन का एंड है मगर एंड नहीं है, कहीं कहीं जाने की शुरुआत है। यस, અંત નથી આરંભ છે વિદાય, ગીત નથી ગઝલ છે વિદાય, ફરી મળીશું માર્ગમાં કોઈક છેડે, કારણ કે માર્ગ નથી મંઝિલ છે વિદાય, કંઈક જવા માટેની એક મંઝિલ અહીંયા આપણે નક્કી કરીએ છીએ। ઉષા મેમ, તમે જે વિચાર મૂક્યો છે એની ઉપર આપણે ચોક્કસ આગળ વધીશું, ગમશે। થેન્ક યુ વેરી મચ સર, અમે બધા વતી તમારો ખૂબ ખૂબ આભાર માનીએ છીએ। થેન્ક યુ, ધન્યવાદ સર, ધન્યવાદ।